بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی, تو میں نے آپ لوگوں کو کل کہا تھا کہ آپ لوگوں نے جو میم کو کوشچنز دیے ہیں M3 اور M4, یہ آپ لوگوں نے اٹیمپٹ کرنا ہے. پہلے ہم ذرا M4 کو دیکھ لیتے ہیں, تھوڑا سا امپورٹنٹ ہے. اس میں ایک تھوڑی سی ڈفرینٹ سی چیز ہے, جنہوں نے اٹیمپٹ نہیں کیا وہ کلاس میں اس کو صحیح سے دیکھ کے پھر گھر پہ دوبارہ اٹیمپٹ کریں, ٹھیک ہے؟ اور اسامہ نے میرے سے اٹیمپٹ کر لیا یہ, ٹھیک ہے؟ کر رہے تھے آپ؟ اچھا چلیں, ٹھیک ہے. تو جنہوں نے اٹیمپٹ کر لیا ہے, ویری گڈ. اچھا آپ نے نہیں کیا ہوا, آئی تھاٹ آپ نے کر لیا ہے. آپ کہتے ہیں نا بیلنس میچ نہیں کر رہا. چلیں کر لیجیے گا اس کو آرام سے. اب ذرا اس کو ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں. یہ آپ کا ہم واپس سے, ابھی ہم ریزولوشن کا میں نے آپ کو کانسیپٹ دے دیا, ایڈمیشن اور ریٹائرمنٹ کا ہمارا ہو گیا, رائٹ. ابھی ہم دوبارہ سے واپس سے ایڈمیشن اور ریٹائرمنٹ کے اوپر آ رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. آگے سوال میں یہ کہہ رہا ہے, اے اینڈ بی کیریڈ آن دا بزنس آف اے بی اینڈ کمپنی ایز ایکول پارٹنرز, ٹھیک ہے. M3 ہے یہ, نہیں بچے کون سے والا, پرانے کوشچن بینک میں M3 تو یہ رہا, M4 ہے یہ جو ابھی میں کر رہی ہوں. M3 تو کل جو ریزولوشن والا ہے وہ والا سوال ہے, ضیاء والا. اچھا چلیں, جو بھی ہے آپ کے پاس, چلیں ٹھیک ہے, جو بھی ہے آپ کے پاس. اچھا میرے پاس یہ M4 ہے, ٹھیک ہے. آپ کے پاس جو بھی ہے, اے اینڈ بی والا سوال ہے یہ, ٹھیک ہے. اور اچھا کر لیا ہے, چلیں ویری گڈ, ہو گیا سالو, ٹھیک ہے, گڈ. اٹ واز اگریڈ دیٹ اے وڈ ریٹائر آن 30th June 2013 اینڈ دیٹ ہز سن زی وڈ جوائن بی ان پارٹنرشپ آن 1st July 2013. تو اے اینڈ بی کی ایک پارٹنرشپ تھی جس میں انہوں نے, وہ ایکول پارٹنرز تھے. اور اس کے بعد کیا تھا, اے نے ریٹائر کرنا تھا. اور ایون دو یہ ایک دن, اس میں ایک دن کا ڈفرینس ہے, اس کو ہم سیم ڈیٹ ایڈمیشن اور ریٹائرمنٹ بھی ٹریٹ, مطلب اس کو ہم نے وہی ٹریٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے, کہ پہلے آپ کی ریٹائرمنٹ ہو رہی ہے اور پھر اگلے ہی دن کیا ہو رہا ہے, اے کا جو سن ہے زی وہ جوائن کر رہا ہے بی کو پارٹنرشپ میں, رائٹ. اور پھر کیا بات ہو رہی ہے کہ بی اینڈ زی وڈ شیئر دا پروفٹس ان دا ریشیو آف 2:1. دا بیلنس شیٹ آف دا فرم آن 30th June 2013 واز ایز فالوز, اور اس میں انہوں نے آپ کو 30 جون کی بیلنس شیٹ دے دی ہوئی ہے, رائٹ. اب آگے وہ یہ کہہ رہا ہے, اٹ واز اگریڈ دیٹ دا چینج ان پارٹنرشپ وڈ انوالو دا فالوئنگ, فار دا پرپز آف ایز ریٹائرمنٹ اینڈ زیز ایڈمیشن گڈ ول ول بی ریکارڈیڈ ایٹ 2.2 million. اب دیکھیں یہ والی سچویشن بھی ہو سکتی ہے کہ ایون اگر سیم ڈیٹ ایڈمیشن اور ریٹائرمنٹ ہو تو ہو سکتا ہے کہ گڈ ول ڈفرینٹ بھی ہو. میں نے آپ کو یہ بات بتائی ہوئی بھی ہے کہ ہو سکتا ہے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے ایک ہی گڈ ول ہو. جس طرح ری ویلویشن ہمیں کہتے ہیں نا, کہ ری ویلویشن تو آلموسٹ آلویز آپ کا ایک ہی ہوگا, سیم ڈیٹ ایڈمیشن یا ریٹائرمنٹ ہے تو مارکیٹ ویلیوز میں تو ایسا چینج نہیں ہونا, رائٹ. اب یہاں پہ کیا سچویشن ہے, یہاں پہ انہوں نے آپ کو ایک ہی فگر دے دی ہے, فار دا پرپز آف ایز ریٹائرمنٹ اینڈ زیز ایڈمیشن, ٹھیک ہے. گڈ ول وڈ بی ریکارڈیڈ ایٹ ₹2.2 million. تو آپ کو دو چینجز آ رہے ہیں پارٹنرشپ اسٹرکچر میں, لیکن دونوں چینجز کے لیے آپ کو ایک گڈ ول گیون ہے. تو اب کیا کریں گے اس کا, فری ہولڈ پریمسز ایٹ ₹2.4 million اینڈ فرنیچر اینڈ فکسچر ایٹ ₹1 million. These adjustments would not be retained in the books. تو ابھی ہم نے کیا کرنا ہے, اس کو جو بھی گڈ ول کو بھی ریز کر کے رائٹ آف کر دینا ہے, اور ری ویلویشن گین یا لاس کو بھی ریز کر کے رائٹ آف کر دینا ہے. اور کس ریشو میں کریں گے, اولڈ پی ایس آر پہ ریز کریں گے, نیو پی ایس آر پہ رائٹ آف کر دیں گے, ٹھیک ہے. اچھا پھر آگے کیا بات ہو رہی ہے, enough money would be introduced to enable A to be paid out and leave ₹1 million cash in the new partnership and that B and Z should respectively provide such sums as would make their capitals proportionate to their share of profit. Ab inhone kya bol diya hai aage, enough money would be introduced to enable A to be paid out, yani ke itna to aapko pata hai ki A retire kar raha hai to usko to kuch aapko cash mein payment karni hai, right. اور وہ یہ کہہ رہا ہے, اور جو باقی جو پارٹنرز ہیں کون سے, بی اور زی, رائٹ, یہ دونوں اتنا کیش لے کر آئیں گے بزنس میں کہ آپ کے پاس جو کیش کا بیلنس ہے نا وہ کتنا ہو جانا چاہیے, ₹1 million کا. جب ساری اکاؤنٹنگ ختم کر لو تو آپ کے پاس بیلنس ایٹ بینک کتنا پڑا ہوگا, ₹1 million, ٹھیک ہے. B and Z should respectively provide such sums. جی اوپر والی بات کو ہی وہ کر رہا ہے کہ اب وہ کتنا اماؤنٹ پرووائڈ کریں گے, ایز وڈ میک دیئر کیپیٹلز پروپورشنیٹ ٹو دیئر شیئرز آف پروفٹ. یہاں پہ انہوں نے کیا کر دیا, نارملی کیا ہوتا ہے, یہ وہ والی بات آ گئی کہ آپ کے جو بیلنس کیریڈ ڈاؤنز ہیں نا وہ شیئر آف پروفٹ پی ایس آر میں ہونے چاہیے, ٹھیک ہے.
लेकिन अब यहाँ पे मसला क्या है, यहाँ पे उन्होंने आपको टोटल कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म नहीं बताई हुई, फिगर ही नहीं बताई हुई कि हम उसको किस अमाउंट को हम उस रेशियो पे डिवाइड करके बैलेंस कैरेट डाउन्स निकाले। फॉलो कर रहे हैं ना सारी बात, ये जवाब क्लियर है ये बात। बाकी जो हमने सवाल किए हैं जिसमें ऐसी कोई बात आती है कि न्यू फर्म का कैपिटल वो हमें बता देता है, यानी कि बैलेंस कैरेट डाउन का टोटल हमें वो बता देता है कि ये होना चाहिए, तो हम क्या करते हैं उसको पीएसआर में डिवाइड करके बैलेंस कैरेट डाउन के आगे लिख देते हैं और फिर बैलेंसिंग फिगर्स निकाल देते हैं, एडिशनल कैश इन्वेस्टेड या व्हाटसो एवर, राइट। अब यहाँ पे मसला क्या है, यहाँ पे इन्होंने हमें न्यू कैपिटल की फिगर ही नहीं बताई हुई, लेकिन ये बात मेंशन की हुई है कि वो जो कैपिटल होगा वो पीएसआर में डिवाइडेड होना चाहिए, राइट। क्लियर है बात। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमें न्यू कैपिटल, जी जवाब क्लियर है, आवाज आ रही है सबको? हाँ, कैरेट डाउन, कैश तो कैरेट डाउन होगा, कैश तो कैरेट डाउन होगा, मैं कैपिटल की बात कह रही हूँ। कैश का कैरेट डाउन 1 मिलियन रुपीस, और मैं कैपिटल की बात कर रही हूँ कि हम क्या करते हैं, वो नहीं बोलते उसमें, हमने दो तीन सवाल ऐसे किए हैं ना जिसमें वो हमें बता देता है कि कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म शुड बी इतना, और फिर उसको हम पीएसआर में डिवाइड करके बैलेंस कैरेट डाउन के आगे लिख देते हैं, राइट। ये तो कैश के बारे में बात कर रहा है, मैं यहाँ पे कैपिटल की बात कर रही हूँ कि यहाँ पे वो पीएसआर की बात तो कर रहा है कि जो बैलेंस कैरेट डाउन है वो आपके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में होने चाहिए, लेकिन क्या अमाउंट होगी, टोटल अमाउंट क्या होनी चाहिए उसकी, ये हमें उसने नहीं बताया। तो इसका क्या मतलब है, कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म अब हमें कैलकुलेट करना है। बिल्कुल बिल्कुल, वो तो अलग ही है बच्चे, वो तो आपका जो कैश है वो अलग है और कैपिटल अलग है, आप इन दोनों को कब इकट्ठा करके लिखते हो, राइट। ये तो कैश बैलेंस के बारे में बोल रहा है कि जो नई फर्म में आपके पास कैश बचा होना चाहिए ना, आपके पास जो स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन जो नई अगर बनाने को बोलते हैं तो उसमें जो आपके पास कैश एट बैंक होना था वो 1 मिलियन रुपीज बचना चाहिए, ठीक है। फिर वो आगे ये कह रहा है, द अमाउंट बाय विच जी वुड बी रिक्वायर्ड टू प्रोवाइड इन रिस्पेक्ट ऑफ हिज शेयर ऑफ कैपिटल वुड बी गिफ्टेड बाय ए बाय वे ऑफ ट्रांसफर फ्रॉम हिज कैपिटल अकाउंट। अब इन्होंने इसमें एक और चीज हमें नहीं बताई, और वो क्या है, क्या बताते हैं नॉर्मली क्वेश्चन में, नॉर्मली हमें गिवन होता है कि जो नया पार्टनर, जो न्यू पार्टनर है, वो जो एडमिशन जिसका हो रहा है वो कितना कैपिटल लेकर आ रहा है, राइट, और वो कितना शेयर ऑफ गुडविल लेकर आ रहा है, वो ना भी मेंशन हो तो हमें पता तो चल जाती है, राइट, अगर टोटल गुडविल गिवन हो। तो इसमें दो चीजें बेसिकली इन्होंने हमें नहीं बताई है, नंबर वन इन्होंने हमें ये नहीं बताया कि टोटल कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म क्या होना चाहिए, और दूसरा इन्होंने हमें ये नहीं बताया कि जो न्यू पार्टनर आ रहा है वो कितना कैपिटल लेकर आ रहा है। और आगे ये क्या कह रहे हैं, द अमाउंट बाय विच जी वुड बी रिक्वायर्ड टू प्रोवाइड इन रिस्पेक्ट ऑफ हिज शेयर ऑफ कैपिटल, जी आपका नया पार्टनर है, ठीक है, तो जी जो शेयर ऑफ कैपिटल जो जी का बनता है, जो उसको लाना चाहिए था वो लेके नहीं आएगा, उसको क्या मिलेगा, इट वुड बी गिफ्टेड बाय ए बाय वे ऑफ ट्रांसफर फ्रॉम हिज कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो ना हमें फिगर पता है कि उसका कैपिटल का हिस्सा कितना बनता है, और ना ही हमें क्या पता है टोटल कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म पता है। तो हमें बेसिकली ये चीजें बनानी, कैलकुलेट करनी है, हमें ये देखना है कि अगर ये इन्फॉर्मेशन मिसिंग हो इसमें, अगर अगर मैं आपको जब बताऊंगी इसका सोल्यूशन तो आपको पता लगेगा कि इसमें बेसिक अकाउंटिंग आपकी टेस्ट हो रही है, ठीक है, अकाउंटिंग इक्वेशन का टेस्ट हो रहा है इसमें आपसे। आगे वो क्या कह रहे हैं, बी पेड कैश ड्यू फ्रॉम हिम, ठीक है, जो बी आपका है, बी कौन है आपका, जो रिमेनिंग पार्टनर है, ठीक है, जो एक पुराना पार्टनर जो रह गया फर्म में, B paid cash due from him on 1st July 2013 and the amount due to A was paid out on the same day, ठीक है। अच्छा, जो नए बच्चे आए हैं शुमाइला और हमीदुल्ला, हम M4 कर रहे हैं, अब जल्दी से इस सवाल को रीड कर लो, फिर हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं, जल्दी से रीड कर लें इसको। ये आपका रिटायरमेंट और एडमिशन का ही सवाल है, ये मैंने होमवर्क में दिया हुआ था लेकिन किसी ने किया नहीं था तो इसलिए अभी डिले आ गया उसमें, ठीक है। तो मैं ये चाह रही थी कि आप लोग इसको एक दफा एटलीस्ट अटेम्प्ट जरूर करें, थोड़ा दिमाग लगाएं, फिर इसको मैं सॉल्व करवाती हूँ ताकि फिर वो ज्यादा अच्छे से समझ में आता है। जब आप मिस्टेक्स करते हो अपनी तरफ से, सोच समझ के मिस्टेक्स करो, ठीक करके अपनी तरफ से सॉल्व करो क्वेश्चन को, एटलीस्ट मेरे साथ तो ये होता है इस तरह से कि अगर मैं बड़ा ही सोच समझ के कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करूँ और वो गलत हो जाए, और फिर मुझे अगर कोई बताए और मुझे कोई समझाए कि नहीं ये ऐसे नहीं था ऐसे है, तो मुझे फिर वो चीज याद रह जाती है, मुझे वो एक बड़ी चीज हो जाती है ना कि नहीं मैंने तो उसको इस तरह से किया था, ये कैसे हो गया,
वो बड़ा आपके फिर देर तक आपके दिमाग में रहता है, मिस्टेक्स करने से ही बंदा थोड़ा सीखता है क्वेश्चंस में, ठीक है? गुस्सा आता है आपको, अच्छा वो गुस्सा याद रहेगा फिर, ठीक है? चलें जल्दी से उसको रीड कर लें। हमीदुल्ला और शमायला रीड करके जब फारिग हो जाएं तो बता दीजिएगा। फजूल क्वेश्चन है, फजूल नहीं है बच्चे, इसमें है चीजें। और ये पास पेपर का तो खैर नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि इस तरह का आ सकता है सवाल। आपसे हो गया, दैट्स वेरी गुड, लेकिन हो सकता है बाकियों से ना हो। या एक काम कर लेते हैं उसामा, अगर आपसे ये आराम से हो गया है और अगर किसी और स्टूडेंट से भी आराम से हो गया है, तो इस क्वेश्चन को या तो आखिर में कर लेते हैं, मतलब मैं पहले अमलगमेशन का कर लूं, फिर उसके बाद जिसको ये क्वेश्चन करना हो वो कर ले, वो क्लास में रह जाए, ठीक है? ये ज्यादा सही है। चलें ठीक है, इसको हम फिर M4 और M5 को फिर हम एंड में देखेंगे, सॉरी M4 और M3 जो मैंने आपको दो होमवर्क दिए थे इसको हम सबसे आखिर में देखेंगे। अब जरा आ जाते हैं अमलगमेशन पे, ठीक है? क्लियर है, सही है बात, सब ओके, अग्रीड है? शुमाइला, हमीदुल्ला, चले इसी तरह से जवाब, ठीक है? एंड में कर लें इसको डिस्कस आराम से, क्योंकि ये पिछली जो आपकी नॉलेज का जो है वो है आपका एप्लीकेशन है, इसमें ऐसे कोई एक दो बस नहीं, मतलब डिस्कशन की बात है। चलें ठीक है, ओके चलें जी, अब करते हैं अपना अमलगमेशन कोई कर लेते हैं, ताकि एक तसल्ली रहे कि भाई हमने आज कोई नई चीज भी की है, ठीक है? सिर्फ पुरानी चीजों को ही हमने डिस्कस नहीं किया। अच्छा जी, इसके लिए एक बेसिक क्वेश्चन हम देख लेते हैं। M17 है आपके पास, ये रहा, मेसर्स A&B एंड मेसर्स C&D। सबसे पहले तो आप इधर देख लें कि अमलगमेशन होता क्या है, अमलगमेशन का मतलब क्या है, अमलगमेशन या मर्जर, ठीक है? बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस है दोनों टर्मिनोलॉजीज में, लेकिन हम अकाउंटिंग के हिसाब से हम दोनों को एक ही ट्रीट कर रहे हैं, तो उसमें कोई मैं इतना ज्यादा डिटेल में नहीं जा रही। अमलगमेशन या मर्जर क्या होता है कि जब दो सेपरेट एंटिटीज, आपके पास जो आपके सिलेबस में क्या है, अमलगमेशन ऑफ टू फर्म्स, पहले आपके आपके उसमें जो है वो कन्वर्जन इनटू अ कंपनी भी था, लेकिन अभी सिर्फ क्या है, दो एंटिटीज के दरमियान आपका जो मर्जर है वो चीज आती है, ठीक है? एक उसमें से एंटिटी जो है, अच्छा मैंने ये बोला कि टू फर्म्स सिर्फ सिलेबस में, ऐसा नहीं है, एक एंटिटी उसमें से कोई पार्टनरशिप फर्म होगी, ठीक है? एक एंटिटी को पार्टनरशिप फर्म होना पड़ेगा आपके सिलेबस में होने के लिए, और दूसरी एंटिटी जो कि मर्ज हो रही है, या तो वो फर्म होगी, पार्टनरशिप फर्म होगी, या वो क्या होगा, सोल ट्रेडर होगा, ठीक है? तो उन दोनों में से, इन दोनों एंटिटीज में से एक पार्टी को फर्म होना लाजमी है, इसीलिए वो आपके फिर तभी वो आपके सिलेबस में फॉल करेगा। फर्म और सोल ट्रेडर के दरमियान भी अमलगमेशन हो सकता है, मर्जर हो सकता है, और फर्म के दरमियान भी हो सकता है। तो अमलगमेशन का क्या मतलब है, मर्जर का क्या मतलब है, मिल जाना। तो जब दो एंटिटीज अपना बिजनेस जो है वो मर्ज कर लेती हैं या वो मिला लेती हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, मर्जर या अमलगमेशन का होना। अब जाहिर सी बात है, अब वो पहले दोनों सेपरेटली अपने अकाउंट्स मेंटेन कर रहे थे, रिकॉर्ड्स मेंटेन कर रहे थे, अपनी अपनी अकाउंटिंग कर रहे थे, अपना ही उनका बिजनेस सेपरेट कर रहे, और जब वो एक पॉइंट पर आके जब वो मिल जाएंगे, तो वो क्या होगा, उनके बिजनेस के रिकॉर्ड्स को भी मिलाना पड़ेगा, हमें हिसाब भी लगाना पड़ेगा कि किसी पार्टनर को पैसा देना तो नहीं है, डिसइन्वेस्टमेंट तो नहीं करनी उसने, या उसने फर्दर इन्वेस्टमेंट तो नहीं करनी, राइट?
तो बिल्कुल जिस तरह हमने बाकी चेंजेस इन पार्टनरशिप स्ट्रक्चर पढ़ा है, इसी तरह अमलगमेशन और मर्जर के टाइम पे भी अकाउंटिंग में मच जाती है, क्या हलचल मच जाती है, जैसे ही कोई इस तरह का आपके पास कोई सिनेरियो आता है। अब उसमें क्वेश्चंस किस तरह के होते हैं वो इस फॉर्म में होते हैं, ये याद रखिएगा। चेंजेस इन पार्टनरशिप स्ट्रक्चर में आपको हमेशा स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन गिवन होगी, ठीक है। इन्फॉर्मेशन इस तरह की आपकी गिवन, आपके पास गिवन होगी कि आपको उस डेट की, उस पर्टिकुलर डेट चेंज, जिस दिन चेंज आ रहा है उसकी फाइनेंशियल पोजिशन पता लग जाए। तो ये आपके पास ए बी और सी और डी दो सेपरेट क्या थी, पार्टनरशिप फर्म्स थी, और इन दोनों सेपरेट पार्टनरशिप फर्म्स की सेपरेट स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशंस की पोजिशन आपके सामने है, ठीक है। आपके पास एसेट्स है, आपके पास लाइबिलिटीज आ रही है, कैपिटल एंड लाइबिलिटी आ रही है, और दैट्स इट, राइट। आगे जाके वो क्या कह रहा है, द टू फर्म्स डिसाइडेड टू अमलगमेट एंड फॉर्म इनटू एबीएन कंपनी विद इफेक्ट फ्रॉम जनवरी 1, 2014, ठीक है। अब इधर एक बात ये भी याद रखिए कि जरूरी नहीं है कि जिस तरह अगर ए और बी, फॉर एग्जांपल यहाँ पे तो अभी ऐसे कोई सिनेरियो नहीं है इसमें, लेकिन आपके पास ऐसा भी कोई सवाल आ सकता है कि जिसमें अमलगमेशन और रिटायरमेंट भी हो, कि आपने अमलगमेशन की, ए बी और सी डी ने अमलगमेशन की, और डी साहब को जो है ना, ही डिड नॉट अग्री विद इट, ही डिड नॉट वांट टू अमलगमेट, तो उन्होंने क्या कर लिया, उन्होंने रिटायरमेंट ले ली, तो ये भी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो पहले आपको हमेशा क्या करना है, हमेशा याद रखें, कोई भी रिटायरमेंट के सिनेरियो है और उसके साथ कोई और चेंज इन पार्टनरशिप स्ट्रक्चर है, पहले क्या करोगे आप, जरा खुद लॉजिकली भी सोचें। अगर मेरा सवाल समझ में आ रहा है सबको, वेरी गुड, रिटायरमेंट आप से पहले करोगे, मेरा सवाल सबको समझ में आ रहा है। यहाँ पे मैं अगर और क्वेश्चन रीड नहीं कर रही, मैं आपको ये बता रही हूँ, ए बी और सी डी दो फर्म्स थी, उन्होंने डिसाइड किया अमलगमेट करें, जो डी साहब थे, ही डिड नॉट वांट टू अमलगमेट, वो डिसएग्री कर रहे थे, तो वो रिटायर कर लिया, उन्होंने कहा मैं नहीं, आई डोंट वांट टू बिकम अ पार्ट ऑफ द न्यू फर्म, तो मैं रिटायरमेंट चाह रहा हूँ। तो आप पहले क्या करोगे, ऑब्वियसली पहले उनको उनका हिसाब दे के फारिग कर दोगे, पहले आपने हमेशा रिटायरमेंट की अकाउंटिंग करनी है, ठीक है, और फिर आपने आना है कि अच्छा अब जो नई फर्म में जो बाकी तीन पार्टनर्स बचे हैं उनका हमने क्या करना है, इज दैट क्लियर। तो एडमिशन और रिटायरमेंट के केस में भी हम पहले क्या करते थे, रिटायरमेंट, राइट, सेम डेट पे जो हो रहा होता था, और सेम डेट पे अगर रिटायरमेंट के साथ कोई और चेंज इन पार्टनरशिप स्ट्रक्चर है तो उसको भी हमने क्या करना है, कोई और से सिर्फ मुराद सिर्फ अमलगमेशन ही रहता है फिर, राइट, डिसोल्यूशन तो हो नहीं सकता। तो आगे जाके क्या कह रहा है, द टू फर्म्स डिसाइडेड टू अमलगमेट एंड फॉर्म इनटू एबीएन कंपनी विद इफेक्ट फ्रॉम जनवरी 1, 2014, पार्टनर्स वुड शेयर प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इक्वली बिटवीन देमसेल्व्स एज दे वर डूइंग प्रायर टू अमलगमेशन एंड दे अग्री टू द फॉलोइंग रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज। अब एक काम ये करें, ये मैं एडिट करके अपलोड करने से रह गया था मेरे से, यहाँ पे फिगर थोड़ी चेंज करनी है आपको, यहाँ पे मिसप्रिंटिंग हुई हुई है, मैं LMS पे रिवाइज जिसका डॉक्यूमेंट जो है ना वो अपलोड कर दूंगी, ठीक है, आप वहां से भी डाउनलोड कर लें या अपने पास ये नोट कर लें। यहाँ पे आपके पास आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के आगे फिगर लिखी हुई आ रही है 35,000 सी एंड डी के, उसमें इसको 3,500 कर दें, ठीक है, कर लिया सबने, नोट कर लें अपने पास, या इसको अपने पास अगर PDF डॉक्यूमेंट है, मसला ये उसमें लिख नहीं सकते, कमेंट डाल दें उसमें, ठीक है, ये एक्चुअली 3,500 ताकि आगे जाके प्रॉब्लम ना हो, मैं वैसे रिवाइज डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर दूंगी। फिर आगे वो कह रहा है, यानी कि इसमें अगर हम देखें तो उन्होंने क्या कर दिया, आपको रीवैल्यूड अमाउंट बता दिए हैं इन पर्टिकुलर आइटम्स की। फिर वो कह रहा है, इन एडिशन टू द अबव इट वॉज ऑल्सो डिसाइडेड that the new firm would not take over the loan of C&D. तो ऊपर जब हम देखते हैं तो हमारे पास स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन में लोन भी आ रहा है 10,000 रुपए का सी और डी की फर्म में, तो उसके बारे में वो ये कह रहे हैं कि जो न्यू फर्म है वो उसको टेक ओवर नहीं करेगी, तो फिर क्या होगा इसका, या तो देखे सारे के सारे अब एसेट्स एंड लाइबिलिटीज पुरानी दोनों फर्म्स के वो क्या होंगे फ्यूचर में, मतलब आगे जाएंगे ऑब्वियसली, चलेंगे साथ नई फर्म में चले जाएंगे, या फिर दूसरा ऑप्शन क्या है, अमलगमेशन से पहले आप उस लाइबिलिटी को वो वाली फर्म जो है वो पे ऑफ कर दें, सिंपल एज दैट। अब जैसा ये कह रहा है कि जो लोन है 10,000 रुपए का जो C&D का आपको नजर आ रहा है वो न्यू फर्म में कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा, तो फिर क्या होगा उसका,
ठीक है, बात क्लियर है, पे ऑफ हो जाएगा, नेचुरली सी बात है. अच्छा, दैट द गुडविल ऑफ ए एंड बी एंड सी एंड डी वर वैल्यूड एट रुपीज 10,000 एंड 5,000 रिस्पेक्टिवली. चेंज इन पार्टनरशिप स्ट्रक्चर है, डिसोल्यूशन नहीं है, तो डिसोल्यूशन के केस में तो ऑब्वियसली गुडविल वाला कोई ऐसा सिनेरियो नहीं आएगा. कंटिन्यूड जो कंटिन्यूइंग बिजनेसेस होते हैं उन्हीं के सिनेरियो में आपके पास गुडविल की सिचुएशन आएगी. तो यहाँ पे वो क्या कह रहे हैं कि आपके पास जो गुडविल है इन दोनों सेपरेट फर्म्स का वो ये है 10,000 एंड 5,000 रिस्पेक्टिवली. ठीक है, फॉर द पर्पस ऑफ द स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द न्यू फर्म द कम्बाइंड गुडविल विल बी वैल्यूड एट रुपीज 12,000. अब ये बात इन्होंने क्या कर दी, तो उन्होंने हमें तीन तीन गुडविल्स दे दी. दो गुडविल्स जो ये वाली दी है हमें 10,000 और 5,000, ये क्या है, बिफोर अमलगमेशन. ये देखिए, इन्होंने सेपरेट दोनों फर्म सेपरेट फर्म्स के नाम लिखे हैं. वो ये कह रहे हैं ए और बी, ऑब्वियसली ए एंड बी ये भी काफी सालों से बिजनेस में था, सी एंड डी ये भी काफी सालों से बिजनेस में था. तो ए एंड बी इंडिविजुअल जो इसका अलग से जो बिजनेस था उसकी गुडविल थी 10,000 रुपए, और सी एंड डी जो अलग एक बिजनेस चल रहा था उसकी गुडविल थी 5,000 रुपए. और जब ये कंबाइन हो जाएंगे, न्यू फर्म बन जाएगी, उसके पर्पस के लिए जो गुडविल है वो है 12,000 रुपए. तो करना क्या है इसमें, आपको कुछ आइडिया है तो कम आ रहे हैं जरा. क्या होगा इसमें, दोनों को अलग राइट ऑफ. अच्छा चलें देखते हैं इसको क्या होगा. बिल्कुल, देखते हैं इसको क्या करेंगे. आगे वो कह रहे हैं, आखिरी पॉइंट क्या कह रहे हैं, दैट द रिकंस्ट्रक्टेड कैपिटल. रिकंस्ट्रक्टेड कैपिटल से मुराद ये कि जो आपकी न्यू फर्म होगी, आपकी क्या हो रही है, पुरानी दोनों फर्म्स की को आप तोड़ के रिकंस्ट्रक्शन कर रहे हो. ठीक है, तो नई फर्म के जो कैपिटल है इट शुड बी रुपीज 14,000 ईच. तो ये क्या बता रहा है, पार्टनर्स इंट्रोड्यूसिंग कैश इफ नेसेसरी. तो ये बेसिकली आपको क्या बता रहा है, ये आपको बता रहा है बैलेंस कैरेड डाउन, जो कि क्या होगा, न्यू जो आपकी पार्टनरशिप फर्म है उसके अंदर जो आपके पास कैपिटल अकाउंट बनना चाहिए वो उसमें ये अमाउंट होनी चाहिए, बैलेंस कैरेड डाउन ये आना चाहिए. ठीक है, अच्छा, यू आर रिक्वायर्ड टू शो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इन द ओल्ड फर्म्स, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इन द न्यू फर्म. आपके पास जब कैपिटल अकाउंट बनेंगे ना, वो दो स्टेप्स पे बनेंगे, दो दफा बनेंगे आपके. एक तो बनेंगे ए बी का अलग, सी डी का अलग, और फिर क्या होगा, ए बी सी डी, ये भी समझ में आ जाएगी बात इंशाल्लाह. अच्छा, इसके अंदर एक और चीज शायद ये इसमें नहीं है, ठीक है, नहीं उसमें मेंशन ही नहीं हुई हुई गुडविल के बारे में, इसमें बात नहीं की हुई. गुडविल को रेज करना है, राइट ऑफ करना है, वो भी मैं आपको बताती हूँ, मैं पहले भी मेंशन कर चुकी हुई हूँ. अच्छा, इसमें ना पढ़ के मेंशन ये कर दें. ठीक है, आगे ये लिखते हैं, ये भी मैं अपने पास नोट कर लें, इसको भी मैं अपलोड कर दूंगी. ये बेसिकली मुझे पता कहाँ से चला ये भी मैं आपको बताती हूँ. अच्छा जी, चलें जी, सवाल पढ़ लिया सबने, क्लियर होगी थोड़ी बहुत बात की क्या सिचुएशन है. ये आपके पास दोनों अलग अलग, जी आवाज का मसला है, बाकी सबको भी इशू आ रहा है या सिर्फ जवाब को इशू है. अच्छा ठीक है, नो इशू, चलें ठीक है. अच्छा जी, तो हमारे पास क्या सिचुएशन है, हमारे पास ये सिचुएशन है, आपके पास अलग अलग इन्फॉर्मेशन भी दी हुई है और आपको कंबाइंड इन्फॉर्मेशन भी दी हुई है. अब हम बात करते हैं कि इसको हमने अटेम्प्ट किस तरह से करना है. अमलगमेशन के अंदर अगेन थोड़ा सा डिफरेंस होगा, ठीक है, और वो क्या डिफरेंस होगा, स्टेप वन में आप उसी तरह से करेंगे. आपने क्या करना है, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अपने पास, अगर क्वेश्चन में इवन अगर गिवन भी होता है तो आप अपने पास एटलीस्ट इसको नोट डाउन कर लो ताकि आपके पास हर चीज क्लियर हो जाए. ठीक है, तो स्टेप वन में जरूरी नहीं है कि आपको कैलकुलेशन हमेशा करनी पड़े.
अब यहाँ पे इन्होंने हमें एक्सप्लिसिटली ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो नहीं बताया हुआ, लेकिन उन्होंने हमें इस लाइन में ये बता दिया है। देखें, पार्टनर्स वुड शेयर प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इक्वली बिटवीन देमसेल्व्स एज दे वर डूइंग प्रायर टू अमलगमेशन। तो इसका क्या मतलब हुआ, ए एंड बी सेपरेटली और सी एंड डी सेपरेटली, ये जब अलग अलग काम कर रहे थे तो तब भी ये लोग क्या कर रहे थे, प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इक्वली शेयर कर रहे थे। तो अगर हम ओल्ड पीएसआर को लिस्ट डाउन करना चाहें कि इसका क्या मतलब हुआ, ओल्ड पीएसआर क्या था आपका, तो ए और बी देवर शेयरिंग प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इन द रेशियो ऑफ 1:1, एंड सेम गोज फॉर सी एंड डी, ठीक है, 1:1। तो मैंने इसको देखे सेपरेट कॉलम्स में लिखा है। इसका रीजन क्या है कि हम ये बात करें कि बिफोर अमलगमेशन ये सिचुएशन था, ये दोनों 1:2 1:2 में अपने अपने प्रॉफिट एंड लॉसेस शेयर कर रहे थे, और ये भी 1:2 1:2 के रेशियो में, राइट। और फिर जब हम न्यू पीएसआर की बात करते हैं तो हमारे पास न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अब क्या हो गया, अब ये चारों हो गए हैं कंबाइंड, राइट। अब क्या होगा, ये भी कह रहा है कि आगे से कि आपके सारे जो प्रॉफिट एंड लॉसेस हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होंगे, यानी कि 1:1:1:1। लेकिन डिफरेंस फिर इन दोनों में क्या है, डिफरेंस इन दोनों में ये है आपके पास जो फ्रैक्शन है वो चेंज हो जाएगा, राइट। ये पहले क्या फ्रैक्शन था, 1:2:2 1:2:2, और अब क्या चेंज हो जाएगा, 1:4 1:4। बात क्लियर है ये वाली जी हमीदुल्ला, ठीक है। तो आपने इस तरीके से कर दिया कि पुराना 1:2 1:2 पे था और अब न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है 1:4 1:4 1:4, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया सिचुएशन। अब आपके पास बारी आती है स्टेप नंबर 2 की, जो कि क्या है, गुडविल। अब इस सवाल के अंदर इन्होंने ये बात मेंशन नहीं की हुई थी कि गुडविल शुड बी रिटर्न ऑफ या गुडविल शुड बी रिटेन्ड, ये मैंने अलग से आप लोगों की आसानी के लिए ब्रैकेट में ये बात लिख दी, ठीक है। लेकिन ये बात मुझे समझ कैसे आई, मैंने पहले आप लोगों को क्या बोला हुआ है कि अगर क्वेश्चन साइलेंट हो रिगार्डिंग द ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल तो हम क्या करते थे, गुडविल को हमेशा राइट ऑफ करते थे। किसी ने अगर ये बात नोट नहीं की हुई तो ये नोट कर ले, ठीक है, ये नोट कर ले बात कि अगर क्वेश्चन साइलेंट है रिगार्डिंग द ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल तो वी विल ऑलवेज राइट इट ऑफ, हमें राइट ऑफ करना है। अगर वो हमें ये बता दे टोटल गुडविल ऑफ द फर्म इज इतना, तो हम क्या करें, रेज करके राइट ऑफ कर दें। खास तौर पे अगर उसने मेंशन किया हुआ हो ना कि गुडविल इज टू बी रिटेन्ड इन द बुक्स ओनली देन विल वी रिटेन देम। रिवैल्यूएशन गेन या लॉस का ऑपोजिट है, अगर रिवैल्यूएशन गेन या लॉस के बारे में क्वेश्चन साइलेंट है कि मेंटेन करना है बुक्स में या राइट ऑफ करना है, तो हम क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं, और राइट ऑफ तब तक नहीं करते जब तक खास क्वेश्चन में मेंशन ना हो। गुडविल और रिवैल्यूएशन गेन या लॉस का ऑपोजिट है, याद है, क्लियर है ना बात, ये समझ आ गई, नोट कर ली, दिस इज इंपॉर्टेंट, छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं ये, ठीक है, सबने कर लिया नोट, ये जल्दी से ओके करते जाएं। अब यहाँ पे तो गुडविल क्या है, साइलेंट है, गुडविल के बारे में क्वेश्चन है साइलेंट। उसने आपको ये बता दिया कि पुरानी फर्म के गुडविल क्या है, क्या जरूरत है इसकी, आपके पास जो डिफरेंट तीन तीन गुडविल्स गिवन है इनका क्या रीजन है, ये अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो आपके आपको लेकिन इसमें ये नहीं बताया हुआ कि गुडविल शुड बी रिटेन्ड या रिटन ऑफ, तो मैंने क्यों यहाँ पे लिखा है कि गुडविल रिटेन करना है, ये मैं अपनी तरफ से नहीं डाल रही, ये मैं अपनी तरफ से नहीं डाल रही है, मैंने आपके आसानी के लिए मेंशन किया है ब्रैकेट्स के अंदर कि ये जो लिखा हुआ है स्टेटमेंट, ये ऐसा स्टेटमेंट है कि इसका मतलब ये हुआ कि आपको गुडविल को बुक्स में रखना है। हाँ जी, ये जो बात लिखी हुई है ना, फॉर द पर्पज, हाँ क्वेश्चन में ये यहाँ पे लिखा हुआ है, लिखा हुआ एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा हुआ, वो ये भी लिख सकता था कि न्यू फॉर्म के लिए गुडविल शुड बी इतना, ठीक है, वो ये बात भी कह सकता था कि फॉर द पर्पज ऑफ न्यू फॉर्म ओनली, सिर्फ ये लिख दे कि फॉर द पर्पज या गुडविल ऑफ द न्यू फॉर्म इज वैल्यूड एट ₹12,000 एंड गुडविल शुड बी रिटन ऑफ, ये बात भी लिख सकता था। लेकिन इसने क्या टर्म्स इस्तेमाल किए हैं, फॉर द पर्पज ऑफ स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द न्यू फर्म, इसका क्या मतलब हो गया, अगर आप गुडविल को बुक्स में रहने देते हैं क्या मतलब होता है, गुडविल के टी अकाउंट में बैलेंस आ रहा है, राइट, रहता है, और वो टी अकाउंट में क्योंकि बैलेंस रहता है तो स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन में भी फिर आप गुडविल को शो करते हो, राइट, क्योंकि वो एसेट है, राइट, अगर राइट ऑफ करते हो तो फिर गुडविल नहीं आ रही होती। तो यहाँ पे वो ये कह रहा है
न्यू फर्म के जो स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बनेगा उसके लिए गुडविल शुड बी ₹12,000। तो क्या मतलब हुआ, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में गुडविल को लाना है, एंड फॉर दैट पर्पस इसका मतलब ये हुआ कि हमें गुडविल को राइट ऑफ नहीं करना। इज दैट क्लियर? हाँ, डिफरेंट होगा वो, चेंज थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन गुडविल को हमने कम्प्लीटली ओमिट नहीं करना। इसका मतलब ये हुआ कि गुडविल इज टू बी मेंटेन्ड इन द बुक्स, इज टू बी रिटेन्ड इन द बुक्स, ठीक है, एट अ डिफरेंट वैल्यू। दो डिफरेंट वैल्यू से क्या मुराद है, अभी समझ में आ जाता है। अच्छा जी, तो ये बात तो हमें क्लियर हो गई कि अमलगमेशन में हो क्या रहा है कि दो अलग अलग एंटिटीज अब इकट्ठी हो रही हैं। तो इसका क्या मतलब है, हमारे पास एक सवाल के अंदर तीन बिजनेसेस के नाम आ रहे होंगे, दो बिजनेसेस वो जो कि पुराने हैं और एक बिजनेस वो जो कि नया है, राइट। और इन तीनों बिजनेसेस की गुडविल्स जो हैं वो अलग अलग भी हो सकती हैं, राइट। तो पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे कर दें, इसको कह सकते हैं अमलगमेटिंग करना क्या है, आपने गुडविल को रेस करना है ऑफ द अमलगमेटिंग एंटिटीज। ए जो आपके पास ए बी ए एंड बी, ये जो अलग अलग एंटिटीज है ना, ए एंड बी और सी एंड डी, इनको हम क्या कहते हैं, अमलगमेटिंग एंटिटीज। ये दोनों अमलगमेट कर रही हैं, राइट। तो इंडिविजुअली हम इनको कहेंगे अमलगमेटिंग एंटिटीज, राइट। और जो आपके पास ए बी एन कंपनी जो नई फर्म बन रही है ना, इसको हम क्या कहेंगे, अमलगमेटेड एंटिटी। क्लियर है बात, ठीक है, ये अमलगमेटेड है, ये रिजल्ट है, और अमलगमेटिंग कौन सी है, जो पुरानी एंटिटीज है। तो मैंने यहाँ पे ये लिख दिया, रेज गुडविल ऑफ द अमलगमेटिंग एंटिटीज इन ओल्ड पीएसआर इन ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स। ये बात नोट कर लें, फिर क्या है ये मैं समझाती हूँ। मैंने ये बात भी मेंशन कर दी है कि हमारे पास कैपिटल अकाउंट्स भी एक नहीं बनेगा, हमारे पास कैपिटल अकाउंट्स भी तीन तीन बनेंगे। जितनी एंटिटीज है ना, कितनी एंटिटीज है, एक दो तीन, तो जितनी एंटिटीज हैं इन्वॉल्व क्वेश्चन में उतने ही क्या बनेंगे, कैपिटल अकाउंट्स बनेंगे। ये सेपरेट कैपिटल अकाउंट बनेंगे दो अलग अलग, ये इनको हम कहेंगे ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स, और एक बनेगा न्यू कैपिटल अकाउंट्स। यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर भी उन्होंने मेंशन किया हुआ है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट्स इन ओल्ड फर्म्स, इसको हम कहेंगे ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स, राइट। और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट्स इन न्यू फर्म, तो आपके पास तीन टी अकाउंट सेपरेट बनेंगे, राइट। तो अब आपने क्या करना है, पहले तो आपने जो दो अलग अलग कैपिटल अकाउंट्स बना रहे होंगे ना, उनके उसके अंदर गुडविल को रेज करना है इन ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज, यानी कि 1:2 और 1:2 में, राइट। सॉल्व भी करते हैं ना साथ साथ इसको, ठीक है, ताकि हमारा यहाँ पे काम भी आसान हो जाए। स्टेप नंबर टू हम यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं गुडविल का। किसी को कंफ्यूजिंग तो नहीं लग रहा ये स्टेप्स वाला जो किस्सा है सारा, अगर कॉम्प्लिकेट हो रहा है तो मुझे बता दें अभी, ठीक है। वैसे मेरे ख्याल से तो इस टाइम स्टेप्स में करने में और थोड़ा प्रोसेसेस में डिवाइड करने में आसानी हो जाती है, ठीक है। चलें जी, तो पहले हम क्या करेंगे, वही वाला लॉजिक है, रेज गुडविल इन ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो अगर हम अपने टी अकाउंट्स बनाते हैं, इधर थोड़ा मुश्किल हो जाता है, थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास, ये भी कॉपी ना करें, ठीक है, सवाल के अंदर आपको क्या मांगा गया है, पार्ट ए में आपसे मांगा गया है कि आपने कैपिटल अकाउंट्स बनाने हैं ओल्ड फर्म्स के, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पहले किसका बनाएंगे, सिर्फ ए और बी जिसमें होंगे, और इसी तरह सी और डी का, ठीक है।
तो आपके पास जो सामने पहला पहला पेज है ना, उसके ऊपर आप ये तीन टी अकाउंट्स के परफॉर्मेंस खड़ा कर दें, पार्ट्स ए और बी के जो अल्टीमेट सॉल्यूशन है वर्किंग, फिर हम अलग से कर लेंगे। 1 2 3 4 5 और अब आपके पास ये जो पार्ट बी है उसके लिए आपके पास बन जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ऑफ न्यू फर्म, जिसमें क्या आ रहे होंगे, ए बी सी और डी। ठीक है, तो मैं एक ही जगह पे बना रही हूँ ताकि फिर मैं आपको वर्किंग करते करते हम चीजों को फिर इकट्ठा मतलब डालते रहेंगे फिगर्स को। चलें जी, तो आपके पास सिनेरियो कुछ यूं है। पहले आपके पास दो अलग अलग फर्म्स थी ए बी और सी डी की, और फिर आपके पास अमलगमेट हो गई। तो पहले हम क्या करेंगे, ओल्ड जो फर्म्स थी उनके कैपिटल अकाउंट्स को बनाएंगे, बैलेंस ब्रॉड डाउन से हमने उसी तरह से शुरू करना है जैसे हम करते हैं। तो आपके पास कैपिटल हम ब्रॉड डाउन डाल देते हैं, 10,000 10,000, सब सबके 10,000 ही है। तो आपने यहाँ पे क्रेडिट साइड पे ब्रॉड डाउन लिखा 10,000, ठीक है। और यही चीज आपकी दूसरे ओल्ड कैपिटल अकाउंट के अंदर होगी, जब सारे आपके पास अकाउंट सब अलग अलग थे। ठीक है, फिर हम आते हैं, चलेंगे स्टेप नंबर टू अप कर लेते हैं अपना, यहाँ पे लिख लेते हैं। स्टेप नंबर टू में आपको करना क्या था, आपको गुडविल को पहले स्टेप पे रेज करना था ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। तो अब आप क्या करोगे, आप अदर इन्फॉर्मेशन में आए, अदर इन्फॉर्मेशन में आते हैं, तो आपको ए एंड बी का जो अलग से गुडविल दिया हुआ है 10,000 का, इसको आपने रेज करना है ओल्ड पीएसआर में, राइट। तो आपने क्या कर दिया, गुडविल को डेबिट कर दिया 10,000 से, और कैपिटल अकाउंट्स ऑफ ए एंड बी आपने क्रेडिट कर दिया 5,000 5,000 इक्वली, है ना, क्लियर है बात ये। तो 5,000 5,000 से आपने क्या कर दिया, कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। और दूसरे स्टेप पे ये अगर ए और बी का था तो सी एंड डी का भी हम कर देते हैं, सी एंड डी की भी बुक्स में सेपरेट बुक्स में क्या हो रहा होगा, गुडविल हो रहा होगा डेबिट। उसके लिए क्वेश्चन में कितना है, 5,000 रुपये उसका वैल्यू है 5,000, और इसको भी आपने क्या करना है, कैपिटल अकाउंट सी और डी के उसमें डिवाइड करना है इक्वली, ठीक है। और ये आपके पास आ जाएगा 2,500 2,500, 1/2 1/2 1/2 1/2 सेपरेट बुक्स में पहले आपने कर दिया ये, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे गुडविल वो कर दिया 5,000, ठीक है जी, ये काम आपका हो गया। ठीक है, फिर आप आते हो, अभी हम लोग जो नई बुक्स है ना उसमें नहीं आ रहे, ये तो नई वाली बुक्स के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम इस पे नहीं आ रहे, पहले हम सारा काम पुरानी बुक्स में, जब सेपरेट बुक्स हो रही है, सेपरेट बुक्स मेंटेन हो रही है, अभी तक आपने अमलगमेशन अकाउंटिंग के हिसाब से नहीं की, तो उसमें जब आप क्या क्या और चीजें करोगे हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। दो काम आपको इस तरह से करने हैं, पहले तो आपको ओल्ड गुडविल, जो ओल्ड दोनों सेपरेट फर्म्स हैं उनकी गुडविल्स को ओल्ड पीएसआर ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स में रेज करना है, नंबर 1। स्टेप नंबर टू क्या करना है इसमें, फिर आपको ये करना है कि पुरानी जो एंटिटीज थी उनके अंदर जितना भी रिवैल्यूएशन गेन या लॉस आ रहा है उसको भी ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स में ओल्ड पीएसआर पे डिवाइड करना है, ठीक है। तो इसके अंदर स्टेप नंबर टू के को हम लोग फर्दर कंप्लीट करेंगे, लेकिन आगे जाके तो पहले हम यहाँ पे जगह छोड़ के स्टेप नंबर थ्री पे आ जाते हैं, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री आपका क्या है, रीवैल्यूएशन, ठीक है। इन ओल्ड बुक्स आपने रीवैल्यूएशन करना है, चलें जी करते हैं इसको। ये सारे वो काम है जो कि आपने पुराने कैपिटल अकाउंट्स में करना है, तो आप करें इसको चलें जल्दी से, ये तो कर सकते हैं ना। क्वेश्चन है सबके पास, डाउनलोडेड है स्क्रीन में सारा, एक पेज पे नहीं आ रहा, आप अपने पास उसको खोल लें और जल्दी से मुझे गेन या लॉस की फिगर बताएं सेपरेटली,
ए और बी के कितना गेन या लॉस आ रहा है रिवैल्युएशन का, और सी और डी का कितना रिवैल्युएशन गेन या लॉस आ रहा है। करेक्शन कर लीजिएगा, इधर आपके पास रिवैल्युएशन के अंदर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ये क्या है, लाइबिलिटी है, 3,500 है, 35,000 नहीं है। हाँ जी, क्या आ रहा है आंसर? दोनों एंटिटीज में सेपरेट आपने रिवैल्यूएशन गेन या लॉस निकाला। हाँ जी, कितना आ रहा है? कर रहे हैं सारे? हमीदुल्ला, शुमाइला, क्या आ रहा है आप लोगों का रिवैल्यूएशन गेन या लॉस ए और बी का कितना आ रहा है? लॉस आ रहा है ए एंड बी का 1,000। वेरी गुड।
और सी और डी का इस पोर्शन को यूज करते हुए आपने 5,000 आ रहा है लॉस। अच्छा 6,500। इसको देखते हैं किसका ठीक है आप दोनों का। हाँ जी तो ए एंड बी में सब अग्रीड है, 1,000 का आपके पास लॉस आ रहा है। सी एंड डी का डिफरेंट है दोनों का, देखते हैं कि किसका ठीक है। आपके पास लैंड एंड वर्कशॉप्स की बुक वैल्यू है 12,000 रुपए सी और डी की, और आपके पास लैंड एंड वर्कशॉप्स की जो मार्केट वैल्यू है वो 10,000 है, यानी के 2,000 का लॉस यहाँ पे आ गया, राइट? 2,000 का रिवैल्यूएशन लॉस, अग्रीड है सारे। फिर आपके पास आता है मशीनरी एंड टूल्स, मशीनरी एंड टूल्स 7,000 है बच्चे, हाँ वेरी गुड, 7,000 होना चाहिए। मशीनरी एंड टूल्स की बुक वैल्यू है 8,000 और आपके पास इसकी मार्केट वैल्यू है कितनी, 8,000 है, यानी कि इसमें कोई रिवैल्यूएशन गेन या लॉस नहीं है, ठीक है। फिर आपके पास है फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स 3,500, 3,500 की बुक वैल्यू है और फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स की जो मार्केट वैल्यू है वो 2,500 है, यानी कि 1,000 रुपए का फर्दर लॉस, राइट? तो टोटल आपके पास लॉस अभी कितना हो गया, 3,000 का लॉस हो गया, ठीक है। फिर आपके पास आगे क्या बारी आती है, इन्वेंट्री है 10,000 रुपए की और आपके पास बुक वैल्यू इसकी कितनी है, 8,000, 10,000 सॉरी बुक वैल्यू 10,000 थी, मार्केट वैल्यू है 8,000, फर्दर 2,000 का लॉस हो गया, है ना? फॉलो कर रहे हैं सारे, हमीदुल्ला, शमाइला, क्लियर है? अपने सामने क्वेश्चन खोलें, मुश्किल हो रही है कि तो क्वेश्चन जो है वो एक ही पेज पे नहीं है, इस वजह से हमें बार बार ऊपर ऊपर नीचे करना पड़ेगा, ठीक है। चलें, फिर आपके पास आता है सन्ड्री रिसीवेबल्स 8,500 और यहाँ पे सन्ड्री रिसीवेबल्स की मार्केट वैल्यू है 7,000, फर्दर 1,500 का लॉस, राइट? 6,500 आ गया, ठीक है, 6,500 आ गया। और इसमें क्या है, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई भी? नहीं, कुछ गड़बड़ नहीं हुई भी। फिर आपके पास आगे एसेट्स में से सारा किस्सा खत्म हो जाता है, कैश एंड बैंक में वैसे ही कोई रिवैल्यूएशन, सी एंड डी का 3,000 आ रहा है शुमाइला, नहीं बच्चे 3,000 नहीं आ रहा। चलो एक काम करती हूँ, मैं यहाँ पे उसको एक जगह पे लिखा दिखा देती हूँ, ठीक है। 3,000 का नहीं आ रहा, 7,000 का लॉस आएगा, 6,500 नहीं आ रहा जवाब, 500 का एडिशनल लॉस भी तो है। चले रुक जाए, इसको यहाँ पे मैं कर देती हूँ। आपके पास कौन कौन से आइटम्स हैं जिसमें आपके पास वो आ रहा है, रिवैल्यूएशन आ रहा है? मैं शॉर्ट फॉर्म्स यूज कर रही हूँ, लैंड एंड वर्कशॉप्स, मशीनरीज एंड टूल्स, ठीक है, फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स, फिर आपके पास आ गया इन्वेंट्री, फिर आपके पास आ गया सन्ड्री रिसीवेबल्स, हमीदुल्ला, क्लियर है? और तीसरे आपके पास है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, ये लास्ट आइटम है। ये मुझे कहाँ से मिले, ये सारे यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो क्वेश्चन में गिवन होगी वही आपने पिक करनी है, ठीक है। अब हम बात करते हैं ए एंड बी में, किसी को कोई इश्यू तो नहीं है? ए एंड बी का जो रिवैल्यूएशन लॉस है वो 1,000 रुपए आ रहा है, सबका ये यही आ रहा है, सब ओके करते हैं फिर आगे चलते हैं। हमीदुल्ला, यही आ रहा है 1,000 रुपीज का लॉस, चलें, वेरी गुड। अच्छा हसनैन भी है, ठीक है, आई एम सॉरी मैं हसनैन को कॉल आउट नहीं कर रही, ठीक है। तो सी एंड डी के बारे में बात कर लेते हैं, रिवैल्यूएशन हमें करनी है ओल्ड बुक्स के अंदर, तो पहले हम यहाँ पे एक जगह पर, मसला यही आ रहा है कि बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू जो है वो अलग अलग पेज पर हैं, शायद इस वजह से इश्यू आ रहा है। हम सबकी पहले बुक वैल्यूज एक जगह पर लिख देते हैं, लैंड एंड वर्कशॉप्स की है 12,000, मशीनरी एंड टूल्स की है 8,000, फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स की है 3,500, इन्वेंट्री की है 10,000, सन्ड्री रिसीवेबल्स है 8,500 और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस आपके पास कितने हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस आपके पास लाइबिलिटी है 3,000 रुपए, ठीक है। और अब हम लिख लेते हैं इसकी मार्केट वैल्यूज, ठीक है, रीवैल्यूड अमाउंट्स,
10,000, 8,000, 2,500 इन्वेंट्री है, 8,000 सन्ड्री रिसीवेबल्स एंड 7,000, अब ठीक है, और 3,500। अब आसान हो जाएगा, बुक वैल्यू कम मार्केट वैल्यू ज्यादा, सॉरी बुक वैल्यू ज्यादा मार्केट वैल्यू कम, यानी कि लॉस इसमें जीरो। फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स में बुक वैल्यू ज्यादा मार्केट वैल्यू कम, यानी कि लॉस एसेट है। इन्वेंट्री में बुक वैल्यू ज्यादा मार्केट वैल्यू कम, यानी कि लॉस अगेन। सन्ड्री रिसीवेबल्स में बुक वैल्यू ज्यादा मार्केट वैल्यू कम, यानी कि लॉस। अब आगे लाइबिलिटी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस किस हेडिंग के नीचे आपको नजर आ रहा था, लाइबिलिटीज में नजर आ रहा था। लाइबिलिटीज के केस में क्या हो रहा है, बुक वैल्यू कम है, मार्केट वैल्यू क्या है, ज्यादा है। ये सिचुएशन हो तो लाइबिलिटीज में ये क्या ट्रीट होता है, लॉस ट्रीट होता है, कि आपको लाइबिलिटी अपनी क्या करनी है, इंक्रीज करनी है। तो लाइबिलिटी इंक्रीज करने के लिए क्या करते हैं, लाइबिलिटी क्रेडिट और रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट, यानी कि लॉस ट्रीट हो गया। टोटल कितना लॉस आ रहा है, 7,000। हो गई क्लियर बात, ठीक है शुमाला, अब सही आ रहा है, ठीक है। कैलकुलेशन का एरर होगा या वही कंफ्यूजन होगी कि आपके पास डिफरेंट पेजेस पे वो अवेलेबल नजर आ रहा था, इस वजह से कंफ्यूजन होगी होगी, ठीक है। तो 7,000 का आपके पास टोटल लॉस आ गया रिवैल्यूएशन का। तो आपको बेसिकली अब करना क्या है, अलग अलग बुक्स में, ए एंड बी की बुक्स में सेपरेटली क्या करना है, रिवैल्यूएशन लॉस उनका कितना था, 1,000 रुपीज, उसको आपने एलोकेट करना है। अच्छा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की समझ नहीं आ रही थी, अब आगे समझ। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस क्या होते हैं, अक्रूड एक्सपेंसेस ना, पेमेंट जिनकी अभी करनी है, ठीक है। तो लाइबिलिटी है आपकी, सही है। तो आपने ए एंड बी की बुक्स में सेपरेटली क्या करना है, क्या मतलब हुआ इसका, अगर आपके पास 1,000 का लॉस आ रहा है तो क्या सिचुएशन होगी, आपका कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा, राइट। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट्स आपके होने चाहिए डेबिट, क्योंकि लॉस की सिचुएशन है। ए और बी में 1,000 रुपए का लॉस 500 पर डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। और आपका डबल एंट्री अगर लिखनी है तो इसकी डबल एंट्री ये होगी कि आपके पास जो बैलेंसिंग फिगर है 1,000 रुपीज की, ये आ रही होगी क्रेडिट साइड पे, ठीक है। ए एंड बी की बुक्स में ये सेपरेटली किया और ये आपने इनके अलग कैपिटल अकाउंट्स में जाके डाल दिया, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो ए एंड बी का जो लॉस आ रहा था 1,000 रुपए का, इसीलिए मैंने ये स्टेप पे, स्टेप टू में काम ये कर दें, गुडविल स्टेप्स इनके अलग अलग ही बना देते हैं। पहले हम काम कर रहे हैं ओल्ड बुक्स के अंदर, तो रेज करना है ओल्ड बुक्स के अंदर। इसी तरह रिवैल्यूएशन क्या करनी है, रेज करनी है ओल्ड बुक्स के अंदर ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को यूज करते हुए। इसी तरह ये जब आपके पास 7,000 आ रहा है सी एंड डी का, इसको भी आपने हाफ एंड हाफ में डिवाइड करना है, यानी कि 3,500 3,500। रीवैल्यूएशन लॉस है, इसका क्या मतलब है, ये डेबिट साइड पर आएगा, राइट। रीवैल्यूएशन लॉस 3,500 3,500, यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन? देखें, जो नई फर्म का जितना भी इंफॉर्मेशन होता है ना, यानी कि न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हम किस चीज के लिए इस्तेमाल करते हैं, राइट ऑफ्स के लिए हमेशा। तो आपने ये बात अपने गिरा में बांध लेनी है। अमलगमेशन में दो सिनेरियोज हैं, अमलगमेशन से पहले ओल्ड बुक्स में भी कुछ काम करना है और न्यू बुक्स में भी कुछ काम करना है। ओल्ड बुक्स में सारा वो काम करना है जिसमें आपने ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इस्तेमाल करना है, और ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हर चीज की रेजिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। गुडविल को रेज किया ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, यानी कि ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स के अंदर, सेपरेट कैपिटल अकाउंट्स के अंदर। रिवैल्यूएशन गेन या लॉस की रेजिंग, यानी कि ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इस्तेमाल करना है, यानी कि सेपरेट कैपिटल अकाउंट्स इस्तेमाल करने, ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स इस्तेमाल करने। इज दैट क्लियर? इतनी बात तो आसान है ना। अगर फिर जब राइट ऑफ की कोई बात आती है ना, उसके लिए फिर हम उसको न्यू कैपिटल अकाउंट के अंदर लिखेंगे, क्योंकि उसके लिए हमें न्यू पीएसआर इस्तेमाल करना है, राइट। इतनी बात का तो अब रट्टा भी लग चुका होगा, है ना। तो आपने क्या किया, स्टेप नंबर वन में गुडविल को रेस किया ओल्ड पीएसआर ओल्ड बुक्स, रिवैल्यूएशन को स्टेप नंबर थ्री में रेस किया ओल्ड पीएसआर ओल्ड बुक्स, राइट। अब बारी आती है, अब हमारे पास ओल्ड बुक्स में करने वाली कोई और चीज बाकी नहीं है। एडमिशन और रिटायरमेंट में स्टेप नंबर फोर क्या होता था, अगर कोई प्रॉफिट का एडजस्टमेंट है, अगर कोई जनरल रिजर्व डिवाइड करना है, राइट, अगर कोई ऐसी कोई बात है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं
किस चीज के ऊपर? अब हम देखते हैं कोई और चीज बाकी तो नहीं रहती। अब अदर इंफॉर्मेशन में जब हम आते हैं तो एक तो हमारे पास ये रिवैल्यूएशन हो गया, ये तो हमने अकाउंट फॉर कर लिया, ठीक है। हमने क्या किया, इस वाली चीज को भी अकाउंट फॉर कर लिया। और हम क्या कह रहे हैं, ये जो 12,000 वाली बात हो रही है ये न्यू फर्म के लिए है, यानी कि इसको हम न्यू कैपिटल अकाउंट में जाके देखेंगे। और ये वाली बात भी क्या है, न्यू कैपिटल अकाउंट की ही है। अब जरा पार्ट ए पे आ जाएं। पार्ट ए में वो एक्सप्लिसिटली ये कह रहा है कि जो न्यू फर्म है वो सी और डी का लोन टेक ओवर नहीं करेगी। तो इस बात को पढ़ के हमने ये बात का तो अंदाजा लगा लिया, इसका मतलब ये है कि सी और डी का ये जो 10,000 का लोन आ रहा है सेपरेट बुक्स में, ये नई फर्म में नहीं जाएगा। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो पुरानी पार्टनरशिप फर्म है वो इसको पे ऑफ कर देगी, है ना। ये बात हमने कर ली थी, है ना, ये बात हमने कर ली थी कि जो 10,000 का पैसा है वो लोन है वो रीपे कर देंगे और फिर अमलगमेशन होगी। अच्छा चलें ठीक है, ये बात बिल्कुल ठीक है। अब जरा क्योंकि अब हम ऑब्वियसली FAR 1 पढ़ रहे हैं अभी, अब हमें क्या करना है, अब हमें थोड़े से हम मच्योर हो गए हैं, अब हमें हर चीज को नजर में रखते हुए चीजों को करना है। अब जरा आप ऊपर आ जाएं, ऐसे ही चेक करें, आपके अंदर एक अकाउंटेंट का कीड़ा भी होना चाहिए, एक ऑडिटर भी होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि ये लोन की रीपेमेंट हमें करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जरा ऊपर आके देखते हैं कि लोन रीपे करने के लिए क्या बिजनेस के पास इनफ कैश अवेलेबल है या नहीं। 1,000 रुपए, ठीक है। अब 1,000 रुपए आपके पास पड़े हुए हैं तो इसका क्या मतलब हुआ, लोन तो फर्म रीपे नहीं कर सकती। कौन सी पोस्टिंग समझ नहीं आई बच्चे, हमीदुल्ला, गुडविल और रिवैल्यूएशन की पोस्टिंग समझ नहीं आई। ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में करना है ना सब कुछ डिवाइड, ये तो हम एडमिशन और रिटायरमेंट के वक्त भी करते हैं। हाँ तो बच्चे आपने पहले स्टेप पे आपने क्या कर दिया, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ये तो स्टेप नंबर 1 है, ये आपने करके एक जगह पे फारिग हो गए, ठीक है। इसमें तो कोई वर्किंग नहीं है। स्टेप नंबर 2 के लिए आपने क्या करना है, स्टेप नंबर 2 में हम हमेशा गुडविल को हिट करते हैं, राइट, गुडविल को पिक करते हैं। तो गुडविल के लिए आपको क्या करना होता है, आपको पता है, आपको गुडविल को रेज करना होता है ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। लेकिन अगर आप ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो देखें तो वो तो अलग ही सिनेरियो है, वो एक ही कॉलम में आपको सारे ओल्ड PSRs नजर नहीं आ रहे, अलग अलग रखे हुए हैं आपने, हाफ एंड हाफ, राइट। तो इसका क्या मतलब हुआ, दो सेपरेट टी अकाउंट्स, इसका मतलब है हमें सेपरेटली इन चीजों को करना पड़ेगा। तो ये बात आपने याद रखनी है, अमलगमेशन के लिए गुडविल को रेज करना है ओल्ड बुक्स के अंदर ओल्ड PSR को इस्तेमाल करते हुए, बिल्कुल ऐसे ही कि ये दोनों एंटिटीज अभी सेपरेट हैं, जैसे आप दो डिफरेंट पार्टनरशिप कंसर्न्स की पार्टनरशिप की अकाउंटिंग कर रहे हो, बिल्कुल आप वैसे कर, आपको वैसे करना है। आपने क्या किया, A और B की आपको अलग इन्फॉर्मेशन दी हुई होगी, A और B का उन्होंने आपको 10,000 दिया हुआ है सेपरेट गुडविल, आपने 10,000 को उठाया ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो यानी कि हाफ एंड हाफ में डिवाइड कर दिया A और B में, फिर आपने C और D का उठाया 5,000 और उसको भी हाफ एंड हाफ में डिवाइड कर दिया। तो अब आपने करना क्या है, मैंने आपको ये बात भी बताई, अब अमलगमेशन में जो एक डिफरेंस है, मेजर डिफरेंस बिटवीन एडमिशन रिटायरमेंट एंड अमलगमेशन, जो भी हम कर रहे हैं कंटिन्यूइंग बिजनेसेस हैं सारे, तो उसमें यही है, अमलगमेशन और सॉरी रिटायरमेंट और एडमिशन के अंदर आपके पास आप एक ही कैपिटल अकाउंट बना रहे होते हो, ठीक है। और इसके अंदर आपके पास क्या है, इसमें आपने 3 डिफरेंट कैपिटल अकाउंट बनाने हैं, दो होंगे अलग अलग एंटिटी A और B के, ठीक है, और ये होगा एंटिटी C और D का, राइट। यानी कि जो पुरानी जो दो एंटिटीज हैं उनके अलग अलग आपने कैपिटल अकाउंट्स बनाने हैं। तो आपने करना क्या है, गुडविल को रेज करने के लिए और रिवैल्युएशन गेन या लॉस को रेज करने के लिए हम हमेशा क्या इस्तेमाल करते हैं, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। लेकिन ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज भी इधर हमें दो अलग अलग गिवन है, ठीक है, हाफ एंड हाफ और हाफ एंड हाफ, ये तो अलग अलग रेशियोज हो गए ना, 1:1 और 1:1, अलग अलग उन्होंने बताए हुए। तो इसका क्या मतलब हुआ, रेज करेंगे तो दोनों सेपरेट टी अकाउंट्स के अंदर रेज करेंगे, और वो कौन से दो सेपरेट टी अकाउंट्स हैं, हमने इस पॉइंट पे आके रेजिंग के टाइम पे ये नहीं कहना कि अभी तक हमारी बुक्स मर्ज हुई हैं, अभी तक हमारे कैपिटल अकाउंट्स उसी तरह अलग अलग मेंटेन हो रहे हैं दोनों एंटिटीज के। तो आपको क्या करना है, सिंपल एज दैट, गुडविल को रेज करना है ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में ओल्ड टी अकाउंट्स के अंदर,
रिवैल्यूएशन गेन या लॉस को रेज करना है, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हमेशा रेज करते हैं उसको, तो वो भी आपके दोनों सेपरेट टी अकाउंट्स में, पुराने एक फर्म के जो टी अकाउंट्स है उसमें रेज होंगे। बस वही किया हमने, गुडविल को रेज किया, राइट ऑफ अभी तक नहीं किया, राइट ऑफ वैसे भी नहीं करना है इस क्वेश्चन में, लेकिन अगर राइट ऑफ करना भी होता तो वो हम यहाँ पे नहीं करते, वो हम न्यू कैपिटल अकाउंट में करते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके लिए आपने न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इस्तेमाल करना है, और उसके उस न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इस्तेमाल करने का मतलब ये कि अब जाके हमारी फर्म्स की सारी बुक्स जो है वो अमलगमेट हो गई है, मर्ज हो गई है। क्लियर है बात हमीदुल्ला? तो आपने क्या किया, गुडविल को अलग अलग रेस किया और लॉस को अलग अलग, पक्की बात है ना? उस टाइम भी सारे जी कर रहे थे, ऐसा तो नहीं है कि बस हाँ गुजारा हो गया, बात क्लियर हो गई तो ओके करते हैं, चलते हैं आगे। लॉस का बताऊं, लॉस बचे कुछ भी नहीं है, आपने रिवैल्यूएशन लॉस कैलकुलेट किया था? रिवैल्यूएशन लॉस बिल्कुल नॉर्मल तरीके से कैलकुलेट करना है, हर एंटिटी का अलग अलग, और उसको आपने डिवाइड कर देना है। इत्तफाक से दोनों सिनेरियोज में ए और बी का भी लॉस आ रहा था, सी एंड डी का भी लॉस आ रहा था, तो एंटिटी ए एंड बी का लॉस था टोटल 1,000 रुपए का लॉस था, उसको आपने हाफ एंड हाफ डिवाइड करना था। सी एंड डी का जो टोटल लॉस है उसकी मैंने कैलकुलेशन यहाँ पे कर दी है, वो 7,000 आ रहा था, उसको इस फिगर को भी आपने हाफ एंड हाफ डिवाइड करना है, तो लॉसेस सारे आपके कहाँ पे आते हैं, लॉसेस आपके सारे आते हैं कैपिटल अकाउंट्स की डेबिट साइड पे, राइट? तो आपने रिवैल्यूएशन लॉस दोनों को डेबिट साइड पे लिख दिया, ये 1,000 रुपए हो गया और ये 7,000 रुपए हो गया। क्लियर हो गई बात? अब हम आते हैं अमलगमेशन से पहले, ठीक है, हमने चीजों को हाईलाइट कर लिया था कि भाई ये वाला इन्फॉर्मेशन हमारे न्यू बुक्स में आना है, ये दोनों इन्फॉर्मेशन न्यू बुक्स में आनी है, ये इसका काम हम कर चुके, इसका भी काम हम कर चुके, रिवैल्यूएशन का भी सारा काम कर चुके। क्या रहता है, दैट द न्यू फर्म वुड नॉट टेक ओवर द लोन ऑफ सी एंड डी। तो ठीक है, पहले इंस्टेंस में हमें यही लग रहा है कि भाई सी एंड डी का इसका मतलब है जो एंटिटी सी एंड डी है वो पहले क्या करेगी, पहले 10,000 रुपए का अपना लोन रीपे करेगी अपने कैश को इस्तेमाल करके, नेचुरली सी बात है, और फिर क्या होगा, फिर हम अमलगमेट करेंगे बुक्स को। लेकिन जब हम ऊपर जाके कैश को चेक करते हैं ना, तो हमारे पास कैश एंड बैंक में इतना बैलेंस पड़ा हुआ ही नहीं है, ठीक है, इतना बैलेंस आपके पास पड़ा हुआ ही नहीं है फर्म के पास कि वो इस लोन को रीपे करे। तो इस सिनेरियो में हम क्या कहेंगे, हम ये सेफली अज्यूम कर सकते हैं, चाहें तो आप इस तरह की अजम्पशंस नीचे लिख लिया करें क्वेश्चन सॉल्यूशन के अंदर अपने, फॉर द असिस्टेंस ऑफ द एग्जामिनर, ताकि उसको आपका पॉइंट सही से समझ आ जाए। हम ये कर देंगे, इसका मतलब ये हुआ क्योंकि सवाल में इवन दो ये बात नहीं मेंशन हुई हुई कि सी एंड डी वुड टेक ओवर दिस लोन, लेकिन हम कहेंगे क्योंकि फर्म के पास इनफ कैश इज नॉट अवेलेबल, देयरफॉर, देखिए ये वाला जो इन्होंने स्टेटमेंट लिखा हुआ है ना, ये बड़ा ओपन सा स्टेटमेंट है, इसमें बस क्या बात की हुई है, नई फर्म जो अमलगमेटेड फर्म है ना उसमें सी और डी का लोन आपको नजर नहीं आएगा। तो जिस तरह हमने डिसोल्यूशन के केस में पढ़ा ना, किसी भी एसेट और लाइबिलिटी के साथ दो ट्रीटमेंट हो सकते हैं, उसी तरह यहाँ पे भी दो ट्रीटमेंट हो सकते हैं, या तो इसका मतलब ये हुआ कि सी एंड डी जो एंटिटी है वो इस लोन को पहले खुद ही रीपे कर देगी यूजिंग बिजनेस का कैश, या इसका दूसरा मतलब क्या हुआ, ये जो 10,000 का लोन है दिस इज टू बी टेकन ओवर बाय द पार्टनर्स बिफोर अमलगमेशन। क्लियर हो गई बात? तो अगर ऐसी कोई बात है, इन्होंने बस आपको ये बात बोल दी है कि नई बुक्स में ये लोन नजर नहीं आना चाहिए, तो उससे पहले इस लोन के साथ क्या होगा, उसके मैक्सिमम दो ट्रीटमेंट्स हैं। दो ट्रीटमेंट्स में से एक ये है कि या तो पुरानी एंटिटी खुद अपने बिजनेस के कैश को यूज करके इस फर्म लोन को रीपे कर दे और फिर अमलगमेशन हो, या फिर क्या है दूसरा इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है अल्टरनेटिव, कि पार्टनर्स जो पुराने हैं वो इस लोन को टेक ओवर कर लें और फिर अमलगमेशन हो जाए। तो दोनों सिनेरियोज में क्या हो रहा है, लोन जो है वो आपकी नई बुक्स में आएगा ही नहीं, लेकिन इधर क्या सिचुएशन है, इधर हम रीपेमेंट यूजिंग फर्म का कैश नहीं कर सकते क्योंकि फर्म के पास अपना कैश ही इतना अवेलेबल नहीं है, हमारे अंदर इतनी अब मैच्योरिटी आ चुकी है कि हम इस चीज को यूज करते हुए ये बात कहें, इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब ये हुआ कि जो 10,000 का लोन है ना, ये दोनों पार्टनर्स जो है ना टेक ओवर कर लेंगे। इसी तरीके से ये वाली बात प्रूव हो सकती है, मतलब वो हो सकती है, ट्रू हो सकती है कि भाई आपका न्यू फर्म वुड नॉट टेक ओवर द लोन ऑफ सी एंड डी। बात क्लियर होगी? तो हम ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी में नहीं जाएंगे, हम ये नहीं करेंगे कि अच्छा चलो 1,000 का कैश अवेलेबल है, 1,000 के कैश से तो लोन रीपे कर दो, नहीं करने की जरूरत ही नहीं है। आप क्या करो,
पूरा का पूरा 10,000 रुपए एज इट इज क्या कर दो, डिवाइड कर दो पार्टनर्स के बीच। ठीक है, बात क्लियर है? तो अब आपने क्या करना है, एक दफा अमलगमेशन स्टार्ट करने से पहले, यानी कि अकाउंट्स को अमलगमेट करने से पहले दोबारा से देखें, काफी आसान है, सिस्टमेटिक रखें चीजों को, अदर इंफॉर्मेशन में चीजें ढूंढते रहें कि ठीक है कौन सी चीजें मैंने अमलगमेटेड टी अकाउंट में डालनी है, कौन सी चीजें मैंने सेपरेट टी अकाउंट में डालनी है, तो वो हमने हाईलाइट कर ली। फिर हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन बच गई, और वो इन्फॉर्मेशन कैसी है, वो ऑब्वियसली काम ऐसा है जो कि हमें अमलगमेशन से पहले करना है, टी अकाउंट्स को मर्ज करने से, कैपिटल अकाउंट्स को मर्ज करने से पहले करना है, कि पहले रीपेमेंट होगी फिर ही अकाउंट्स मर्ज होंगे। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है, ये काम हमारा होना है ओल्ड कैपिटल अकाउंट्स के अंदर। सवाल पर ये आता है कि क्या है, क्या हो रहा है, ये लाइबिलिटी टेक ओवर हो रही है, दोनों पार्टनर्स लाइबिलिटी को टेक ओवर कर रहे हैं। अगर एसेट्स टेक ओवर कर रहे होते हैं पार्टनर्स, तो उनको तो हम ट्रीट करते हैं ड्रॉइंग्स, वो किधर आते हैं, वो यहाँ पे डेबिट साइड पे आता है ना, डेबिट साइड पे आता है ना पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के अंदर ड्रॉइंग्स। लेकिन ये क्या टेक ओवर हो रहा है, ये तो अभी लायबिलिटी टेक ओवर हो रही है। लायबिलिटी टेक ओवर करने का क्या मतलब होता है, कि पार्टनर्स एडिशनल कैपिटल इन्वेस्ट कर रहे हैं, राइट, क्रेडिट साइड पे आएगा, वेरी गुड। अब ये सवाल आता है कि कितना कितना लेके जाएंगे, 10,000 टोटल लोन है, अब सी और डी में से या सिर्फ सी लेके जाएगा या डी लेके जाएगा सिर्फ, या दोनों इक्वल लेके जाएंगे, क्योंकि कुछ नहीं गिवन, तो हम यही कहेंगे कि ये अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में इस लाइबिलिटी को टेक ओवर कर लेंगे, और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, 5,000 and 5,000, वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह, बात समझ में आ रही है, राइट, दैट्स वेरी गुड। ठीक है, तो आपने ये कर दिया कि लाइबिलिटी टेकन ओवर आपकी है 5,000 and 5,000। अब हम दोबारा से अदर इन्फॉर्मेशन पे आते हैं, कोई चीज रह गई है पुरानी बुक्स में करने वाली, बिल्कुल भी नहीं, आपने सारा काम कर लिया। अब आपने क्या करना है, पुराने कैपिटल अकाउंट्स को कर देना है क्लोज। क्लोज कैसे करेंगे, बैलेंस कैरेट डाउन निकालने, ठीक है, बैलेंस कैरेट डाउन आपने निकालने हैं, बैलेंसिंग फिगर अभी आएगी, ये आपके पास आएगी बैलेंसिंग फिगर्स। दोनों सिचुएशन में आपने क्या करना है, बैलेंस कैरेट डाउन निकालना है, जरा जल्दी से निकालें, जल्दी से कैलकुलेट करें, कितना आ रहा है आपके पास, 14,500, 14,500, ठीक है, और आपके पास इसका आ रहा होगा 14,000, 14,000, है ना, ठीक है। अच्छा, इस बात में तो किसी को कंफ्यूजन नहीं है कि ये वाला जो पॉइंट बता रहे हैं 14,000 बैलेंस कैरेट डाउन होना चाहिए था, तो इधर हमें 14,000, 14,000 लिखना चाहिए था ए और बी का, इस बात में किसी को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ये दोनों पॉइंट्स मैंने क्या कहे थे, नई बुक्स में होंगे ये, तो ये तो अभी हम पुरानी बुक्स को क्लोज करें, तो पुरानी बुक्स को तो आपने आंखें बंद करके बैलेंस कैरेट डाउन निकाल देना है, बैलेंसिंग फिगर, इस बात का बिल्कुल भी फिक्र नहीं करनी कि अच्छा भाई टोटल कैपिटल तो इन्होंने हमें इतना बताया हुआ है, तो ये हमें इसका मतलब है कैरेट डाउन को भी क्या कहते हैं डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा पीएसआर में, वो सारा किस्सा होगा नए अकाउंट के अंदर, पुराने अकाउंट को आपने एज इट इज क्लोज कर देना है, इज दैट क्लियर। ये आपने जब क्लोज कर दिया, ये आपके पास पुरानी बुक्स हो गई क्लोज, अब बारी आती है क्या नई बुक्स की, ठीक है, अच्छा वो पढ़ा ही नहीं था, चलो वेरी गुड, सही है। अब आपने क्या कर देना है, अब यहाँ पे आपने दोबारा से कैपिटल अकाउंट को स्टार्ट करना है, ये बन गया अब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बन गया नई फर्म के अंदर, जिसका नाम है एबीएन कंपनी, ठीक है। अब यहाँ पे आपको लिखना है बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये बैलेंस ब्रॉट डाउन क्या होंगे, पुराने टी अकाउंट्स के बैलेंस कैरेट डाउन्स। आपने इसको यहाँ पे एज इट इज कॉपी किया, 14,500 ये कॉपी किया, 14,000 और 14,000, क्लियर हो गई बात, सही है। तो अब आपने नया टी अकाउंट खोलना है, ये नई फर्म का है, और इसमें बैलेंस ब्रॉट डाउन इसमें भी आएगा, और वो कौन से आएंगे, जो बैलेंस कैरेट डाउन पुराने टी अकाउंट्स के थे, ठीक है, ये काम कर लिया। अब हमने सारे वो काम करने हैं जो कि नई बुक्स में न्यू पीएसआर से हमें करने थे। सबसे पहले आप इधर आ जाएं, वो ये कह रहा है
फॉर द पर्पज ऑफ स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द न्यू फर्म, इस स्टेटमेंट को पढ़ के हमने ये तो कंक्लूजन निकाल लिया कि गुडविल को राइट ऑफ नहीं करना, गुडविल को बुक्स में रहने देना है. अब अगर देखा जाए तो गुडविल पुरानी पुरानी जो टी अकाउंट्स के अंदर गुडविल कितने अमाउंट पे आ रहा था, टोटल 10,000 का आ रहा था सी एंड ए एंड बी का और 5,000 आ रहा था सी एंड डी का. तो जब हम गुडविल के टी अकाउंट को मर्ज करेंगे तो कितना टोटल उसमें पैसा बड़ा पड़ा हुआ होगा गुडविल के अकाउंट में, 15,000 रुपए. बात समझ आ रही है? आपने रेस तो अलग अलग किया, लेकिन अब आप क्या किया, कैरेट डाउन जैसे ही किया आपने फौरन से कहा कि अब हमने सारे सारे टी अकाउंट्स को उठा के मर्ज कर दिया, ऐड कर दिया एक दूसरे के साथ. ठीक है, तो अब आपके पास गुडविल के अकाउंट में कितना पैसा पड़ा हुआ है न्यू फर्म के, 15,000 रुपए पड़े हुए. ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई कि इसको राइट ऑफ नहीं करना, इसको स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन में दिखाना है. लेकिन वो अब आगे क्या कह रहा है कि जो कंबाइंड गुडविल जो शो करनी है ना स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, वो 12,000 करनी है. हमारे पास तो 15,000 पड़ी हुई है, हमें राइट ऑफ करनी नहीं थी, लेकिन अब वो ये कह रहा है कि शो करना है उसको 12,000 रुपए. तो अगर यहाँ पे लिखा हुआ होता कि कंबाइंड गुडविल ऑफ द न्यू फर्म इज टू बी 15,000, तो हम तो खुश हो जाते कि हमें अब कुछ करने की जरूरत ही नहीं है. 15,000 ही पड़ा हुआ है टी अकाउंट के अंदर, वही उठा के हम लिख देंगे स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन के अंदर नॉन करंट एसेट्स में, राइट? लेकिन अब यहाँ पे क्या कह रहा है, अब उसकी वैल्यू जो है वो 15,000 नहीं होगी, वो लिखनी है हमने 12,000. इसका क्या मतलब है? एग्जैक्टली, पार्शियल राइट ऑफ कर देंगे उसको. ठीक है, अब हमें क्या करना है, पार्शियल राइट ऑफ करना है. 15,000 बुक्स में आ रहा है, उसको लेकर आना है 12,000 से, यानी 12,000 पे, यानी कि 3,000 से राइट ऑफ करना है. और राइट ऑफ के लिए हम हमेशा क्या इस्तेमाल करते हैं, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. इसीलिए हम इसको न्यू कैपिटल अकाउंट के अंदर अकाउंट फॉर करेंगे. राइट ऑफ करना है यानी कि ये कहाँ पे आ जाएगा, डेबिट साइड पे, राइट? और अब कौन सा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इस्तेमाल होगा, 1/4, 1/4, 1/4, 1/4. क्लियर है बात? तो 750. क्लियर होगी बात? जवाद, हसनैन, हमीदुल्ला, उसामा, क्रिस्टल क्लियर? ठीक है, जबरदस्त. तो अब आपने क्या करना है, उसको राइट ऑफ करना है, लेकिन पार्शियल राइट ऑफ करना है. अगर वो पूरा राइट ऑफ करना होता तो हम लोग क्या करते हैं, 15,000 को 1/4, 1/4, 1/4, 1/4 में राइट ऑफ कर देते, वो फुल राइट ऑफ हो जाता. ठीक है, तो हमने 3,000 को 1/4 किया, आंसर आया आपके पास 750, 750, 750, 750, राइट? फिर हम देखते हैं कि इन्होंने हमें रिवैल्युएशन गेन या लॉस को तो राइट ऑफ करने का नहीं कहा हुआ, नहीं, बिल्कुल कुछ नहीं कहा हुआ, उसको हमने छेड़ना नहीं है, बिल्कुल. क्लियर हो गई बात? ठीक है, अब हमारे पास अदर इंफॉर्मेशन में कोई और आइटम नहीं रहता सिवाय किसके, सिवाय इस पॉइंट के. अब वो क्या कह रहा है, That the reconstructed capitals of the partners should be 14,000 each. अब इसने क्या बता दिया, हर पार्टनर का, अच्छा, पार्शियल राइट ऑफ क्यों किया है? हमारे पास देखें, हमने गुडविल टोटल कितनी रेस की थी, 15,000 रुपए की, बता रही हूं हमीदुल्ला, वही एक्सप्लेन कर रही हूं. आपने टोटल गुडविल कितने की रेस की थी, अलग अलग बुक्स में भले, लेकिन टोटल कितनी थी, टोटल कितनी रेस की, 15,000 रुपए की आपने रेस की, 10,000 ए एन बी की और सी एन डी की 5,000, टोटल हो गए 15,000 रुपए. अब क्या हुआ, अमलगमेशन हो गया, सारे टी अकाउंट्स को आपने क्या कर दिया, मर्ज कर दिया. और मर्ज कैसे किया, बैलेंसेस को ऐड कर लिया. तो अब आपके पास जो नया टी अकाउंट बना गुडविल का, अब उसके अंदर कितना टोटल अमाउंट पड़ा हुआ है, 10,000 प्लस 5,000, 15,000 पड़े हुए हैं. ये बात सबको समझ आ गई कि गुडविल को हमने शो करना है बुक्स के अंदर, यानी कि राइट ऑफ तो करना ही नहीं था, लेकिन वो शो कितने पे करना था, 12,000 पे करना है, 15,000 पे नहीं करना. तो इसका क्या मतलब है, 15,000 ऑलरेडी आपके बुक्स में आ रहा है और आपने उसको अभी कितने पे लेकर आना है, 12,000 पे लेकर आना है. तो आपको राइट ऑफ करना पड़ जाएगा, लेकिन पार्शियल. ठीक है हमीदुल्ला, क्लियर होगी बात? 15,000 बुक्स में आ रहा है, 12,000 पे लेकर आना है, यानी कि 3,000 से राइट ऑफ कर देना है गुडविल को. तो गुडविल हो जाएगी क्रेडिट और डेबिट हो जाएंगे न्यू कैपिटल अकाउंट, 1/4 न्यू पीएसआर पे. ठीक है, तो ये टोटल करेंगे इसको तो आपके पास आंसर ये 3,000 आता है, जो कि 1/4 इक्वली आपने चारों पार्टनर्स में डिवाइड किया हुआ है. अब
ये वाला किस्सा भी हो गया, ये वाला किस्सा भी हो गया, ये वाला काम भी हो गया. अब क्या रहता है, सबसे आखिरी पॉइंट रहता है दैट द रिकंस्ट्रक्टेड कैपिटल्स ऑफ द पार्टनर शुड बी 14,000 ईच. ये कुछ भी नहीं है, ये आपको ये बता रहा है कि न्यू कैपिटल अकाउंट में जो बैलेंस कैरेड डाउन है उनकी वैल्यू आनी चाहिए 14,000 ईच. दैट्स इट. ठीक है, यानी कि ये आपकी बैलेंसिंग फिगर नहीं है, ये वही वाला उसी तरह का सवाल है जिसमें वो आपको कैपिटल बता देता है कि इतना होना चाहिए. तो अब क्या करना है, अब जो बैलेंसिंग फिगर निकलेगी वो रिप्रेजेंट करेगा ऑफ द अमाउंट कैपिटल, अमाउंट ऑफ कैपिटल टू बी इन्वेस्टेड और डाइवेस्टेड, डिपेंड करता है. तो जरा निकालें बैलेंसिंग फिगर. जब हम बैलेंसिंग फिगर्स निकालते हैं तो वो हमारे पास 250, 250, 750, 750 आएगा. ठीक है, ए और बी का सेवन फिफ्टी. और ये क्या रिप्रेजेंट करता है, कैश, के ए और बी एडिशनल कैश लेकर आएंगे 250 रुपीज की. डबल एंट्री क्या बनेगी, कैश डेबिट करना होगा हमें. ठीक है, और सी और डी एडिशनल लेकर आएंगे 750, 750. इज दैट क्लियर. अभी हमारे पास फर्स्ट टू जो हमारे स्टेप्स हैं वो तो हो गए, फर्स्ट टू हमारे जो रिक्वायरमेंट्स हैं ये तो हो गई पूरी, राइट. अब हम बात करते हैं, अब स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन बनाना है हमें न्यू फर्म का, तो वो किस तरह से बनेगा. बड़ा आसान हो गया अभी. आपने क्या करना है, एक एक करके सारी चीजों को, 15 नंबर्स हो गए, हाँ 15 नंबर्स हो गए, अच्छी बात है, पूरे नंबर ले लें, राइट. तब आपने क्या करना है, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बनाना है. एक क्वेश्चन हम कर लेते हैं आज, ठीक है, जल्दी से बस. नहीं नहीं डेट क्या है आपके पास, 1 जनवरी 2014. कोई बात नहीं, बस अटेंड कर लें क्लास, बाद में आराम से थोड़े टाइम बाद आप खुद ही घर पे भी आज रिवाइज कर लीजिएगा. मैं वो नहीं कह रही कि मुझे कंप्लीट करने दें प्लीज. ठीक है, अब हमने क्या करना है, एबीएन कंपनी के अंदर एक एक करके लाइन बाय लाइन सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज की वैल्यूज को एड करते रहेंगे. ठीक है, ये बात याद रखें, हमने एसेट्स और लाइबिलिटीज को रीवैल्यू भी किया हुआ है. तो जिस तरह लैंड एंड वर्कशॉप, सबसे पहले आपके पास आएगा नॉन करंट एसेट्स, राइट. आपने एसेट्स की हेडिंग डाली, उसमें आपने लिखा नॉन करंट एसेट्स, ठीक है, और ये आपके पास हेडिंग्स आ गई. और फिर आपके पास आ गया लैंड एंड वर्कशॉप्स. याद रखिएगा, लैंड एंड वर्कशॉप्स में आपने क्या किया हुआ है, रीवैल्यूएशन की हुई है, तो आपने बुक वैल्यूज को नहीं ऐड करना है. 10,000 प्लस 12,000 नहीं करेंगे, ठीक है. आपने किसको ऐड करना है, रीवैल्यूड अमाउंट्स को, 10,000 प्लस 10,000 यानी के 20,000. इसी तरह फिर आपके पास आता है मशीनरी एंड टूल्स. मशीनरी एंड टूल्स के अंदर भी आपने रीवैल्यूड अमाउंट्स को ही पिक करना है, जो कि आपके पास क्या है, 7,000 प्लस 8,000. अच्छी बात है अगर आप वर्किंग भी इस तरह सामने लाइन, बस एक लाइन में वर्किंग दिखा दें कि किस तरह से आया मार्क्स, इसमें फिर आपके पास कट होने के चांसेस कम हो जाएंगे, 15,000 हो जाएगा ये. फिर आपके पास है फर्नीचर एंड फिक्सचर्स. ठीक है, ये भी आपके पास कितना है, 2500 प्लस 2500 यानी के 5000. ठीक है, अच्छा फिर आपके पास कोई और नॉन करंट एसेट तो नहीं है. जरूरी नहीं है कि सब में रिवैल्यूएशन आए, तो यू हैव टू चेक फ्रॉम द ओरिजिनल स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन के कोई रह तो नहीं गया. ठीक है, सारे हो गए. फिर बारी आती है करंट एसेट्स की. करंट एसेट्स में आपके पास इन्वेंट्री है, सन्ड्री रिसीवेबल्स है, आपके पास कैश स्लैश बैंक है. इसमें हमें थोड़ी वर्किंग करनी है. ठीक है, अच्छा इन्वेंट्री को देखते हैं. इन्वेंट्री की रिवैल्यूएशन हुई भी है, 8,000 प्लस 8,000 यानी के 16,000. सन्ड्री रिसीवेबल्स में भी
रिवैल्यूएशन हुई भी है 7,000 प्लस 5,500 यानी कि 12,500, और इसमें है जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। अब हम आते हैं किसमें, कैश एंड बैंक में, ठीक है। अब कैश एंड बैंक में ऊपर आए, कैश एंड बैंक में कोई रिवैल्यूएशन नहीं हुई भी तो हमें बुक वैल्यूज ही पिक करनी है, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, इसमें हो क्या रहा है, आपके पास जब आपने अमलगमेशन की डबल एंट्रीज पास की तो उसमें आपको ख्याल रखना है, बिल्कुल जो आपने अगर कैश इंट्रोड्यूस किया है तो आपने उसकी, वेरी गुड, इसका आपने अकाउंट फॉर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो, आपने एक दफा चेक करना है कि अभी आप जो नया काम कर रहे हो उसमें कहीं पे आपने कैश से रिलेटेड डबल एंट्रीज पास तो नहीं की। बिल्कुल की हैं, तो आपने क्या करना है, आपने इधर जब वर्किंग करेंगे तो क्या करेंगे, 1,000, 3,000 प्लस 1,000 प्लस 250 प्लस 250 प्लस 750 प्लस 750, ठीक है, क्लियर होगी बात। तो कितना हो गया आपके पास, 2,000, 6,000, ठीक है। तो इस तरह करके आपने क्या करना है, अब बन जाएगा ये स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, बन सकता है। आगे आगे आपको और क्या करना है, कैपिटल अकाउंट्स के जो कैरेट डाउन हैं वो ये लिख देने हैं सारे, 14,000, 14,000, 14,000, 14,000, ठीक है। लाइबिलिटीज में सन्ड्री पेबल्स को देखना है, सन्ड्री पेबल्स में कोई आपकी रिवैल्यूएशन नहीं हुई हुई तो सन्ड्री पेबल्स में क्या कर देना है, हमीदुल्ला ये ऊपर गिवन है, ये यहां से लिया, ये रहा 3,000 और 1,000, ये ओरिजिनल इनके कैश बैलेंसेस थे, ए और बी के और सी और डी के अलग से, ठीक है। ठीक है, ये बना लेंगे फिर स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन। अच्छा, मेरे ख्याल से अभी हमें M3 और M4 फिर कल ही डिस्कस करते हैं, क्योंकि मुझे भी कहीं ज़रूरी काम आ गया, ठीक है, तो आई हैव टू लीव, सही है। तो इंशाल्लाह फिर M3 और M4 हम कल डिस्कस कर लेंगे जी। क्या, सॉरी सॉरी सॉरी, क्या कह रहे हो, कैश एंड बैंक वाला नेक्स्ट चैप्टर, एक सेकेंड, CCP में क्या लिखा हुआ है आपके, ना से IS-16 है या IS-2 है, CCP के हिसाब से जो अगला चैप्टर है कल इंशाल्लाह हमारा अमलगमेशन का एक और रहता है अभी, ठीक है। हमें अमलगमेशन करना है रियलाइजेशन और रिवैल्यूएशन अकाउंट्स के साथ, अच्छा कैश एंड बैंक का आप कह रहे हो कि रिपीट कर दें। कैश एंड बैंक बैलेंसेस आपके पास अलग अलग एंटिटीज के मौजूद थे, 3,000 और 1,000, ठीक है। 3,000 और 1,000 आपके पास अलग अलग जो हैं वो बैलेंसेस अवेलेबल थे, फिर इस एंट्री की वजह से आपने कैलकुलेट किया है कि फर्दर ए बी और सी और डी को कैश इन्वेस्ट करना पड़ेगा, और इन्होंने इन्वेस्ट किया राइट, ताकि उनका जो बैलेंस कैरेट डाउन है वो 14,000 ईच पे मेंटेन रहे। तो आपने ये भी तो ऐड करना है उसमें, फिर 3,000 A and B से आया, 1,000 C and D से आया, और 250, 250, 750, 750 इंडिविजुअल पार्टनर्स ने भी इन्वेस्ट किए, ठीक है, फर्दर कैपिटल लेकर आए, तो आपके पास टोटल पे 6,000 का हो गया। अच्छा, मैं ये बात बोल रही थी, फिर अगला इसका पोर्शन क्या होता है, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन का, कैपिटल एंड लाइबिलिटीज का। तो उसमें आपने कैपिटल इसी तरह से हेडिंग डाल के A, B, C and D लिखना है, और उसमें एक ही कॉलम में कितना आ जाएगा, 14,000 ईच, 14,000, 14,000, 14,000, 14,000 कैरेट डाउन वो आ जाएगा, ठीक है। लाइबिलिटीज के केस में सन्ड्री पेबल्स आता है, सन्ड्री पेबल्स में कोई रीवैल्यूएशन नहीं हुई थी तो आपने क्या करना है, सीधा सीधा बुक वैल्यूज को ही ऐड कर देना है, 15,000 प्लस 10,000, 25,000 आगे उसकी फिगर लिख देंगे, ठीक है। लोन नई बुक्स में नहीं आएगा क्योंकि वो तो रीपे हो चुका, रीपे नहीं हुआ सॉरी, वो पार्टनर्स ने टेक ओवर कर लिया राइट, तो 10,000 की फिगर आपकी नई बुक्स में नहीं आएगी, इज दैट क्लियर, ये कंप्लीट कर लीजिएगा। अब इसमें और कुछ भी नहीं है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के केस में क्या हो रहा है, रिवैल्यूएशन हो रहा है, तो रिवैल्यूड अमाउंट 2,000 प्लस 3,500 ये आपने लिख देना है, ठीक है, ये हो जाएगा स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजिशन। तो ये बहुत ही एक सिंपल सा सवाल था अमलगमेशन का, टैली हो रही होगी बच्चे बैलेंस शीट, अच्छा सॉरी, हाँ हमने गुडविल भी नहीं लिया, सॉरी सॉरी सॉरी, एक रहता है चीज नॉन करंट एसेट्स में, देखें एक आइटम रह गया ना हमारे से, गुडविल हमने 12,000 की शो करनी थी, गुडविल भी तो है 12,000 की, अब हो जाएगा टैली, ठीक है, अब हो जाएगा टैली,
सही है ना, गुडविल को भी हमने शो करना था बुक्स में, याद है 12,000 पे, तो बस वो हमने यहाँ पे लिख दिया, वो नॉन करंट एसेट्स में आप शो करोगे गुडविल को, और यहाँ पे दिख लिखा और यहाँ पे टैली हो गया। सही है, तो ये बहुत ही एक सिंपल सा सवाल था, क्वेश्चन था अमलगमेशन का, इसको सही से रिवाइज करें। आज मैं आपको कोई और होमवर्क नहीं दे रही, रिटायरमेंट एडमिशन डिसोल्यूशन के जितने भी सवाल हैं आईकैप के क्वेश्चन बैंक पे पुराने इंट्रो के, और नई जो एग्जामिनेबल सप्लीमेंट है उसके आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, पैक के क्वेश्चन बैंक में और भी जितने सवाल हैं वो आप अटेम्प्ट करें। क्वेश्चन प्रॉब्लम होता है तो हम एक अलग से कोई क्लास रख सकते हैं उसकी, ठीक है, उसके टाइमिंग्स पर हम डिस्कस कर लेंगे, तो आपके प्रॉब्लम डिस्कशन जो अगर ज्यादा बच्चों को अगर प्रॉब्लम आता है तो हम फिर एक क्लास अलग से एक और रख लेंगे, दैट वुड बी जस्ट फॉर योर प्रॉब्लम सॉल्विंग, जो आपकी क्वेरीज हैं वो आप सारे इकट्ठे आके मेरे से इस तरह से भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप पे आई एम ऑलवेज अवेलेबल, अपने ऑलवेज तो खैर नहीं, आप अपने क्वेरीज जो है वो आप मुझे व्हाट्सएप कर दें या मुझे मैसेज कर दें, फिर जब भी मैं फारिग हूँ इंशाल्लाह आई विल गेट बैक टू यू, ठीक है। तो ये करते हैं अमलगमेशन की बस एक और क्लास इंशाल्लाह कल रखेंगे, उसके बाद हम ये चैप्टर कर देंगे क्लोज, ठीक है जी, क्लियर है बात। M3 और M4 देखें मैं कल इंशाल्लाह टाइम मिला तो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, जो मोटी मोटी उसमें चीजें हैं वो मैं आपको बता दूंगी फिर। चलें जी, इजाजत दें फिर, कोई सवाल है तो जल्दी से पूछ लें। जी कोई क्वेश्चन है? क्लास खत्म, बिल्कुल क्लास खत्म जी। शुमाइला क्लियर है सारी बातें? हमीदुल्ला, हसनैन, चलें जबरदस्त हो गया। ओके जी, फिर इजाजत दें, हैव अ नाइस डे, अल्लाह हाफिज, कल मिलते हैं फिर।